नमस्कार, मेरा नाम है राजीव कुमार बजाज यानी आर के बी और मैं हूँ इस वक्त एडवोकेट प्रदीप नाम्बियार जी के साथ। प्रदीप जी नमस्कार। नमस्कार सर, नमस्कार। और हम दोनों हैं कहाँ पर? नेशन नाउ पर। नेशन नाउ हमेशा आपके साथ और हमेशा ही आपके साथ रहेगा। आप सबको नवरात्र की बहुत बहुत शुभकामनाएं। जय माता दी। जय माता दी। आज दूसरा दिन है नवरात्रि का। ये पूरा सीजन जो है नवरात्र का, जो ये फेस्टिवल है, त्यौहार जो है, आप सबके लिए खुशियां लाए, दुश्मनों का नाश हो, सर्वनाश हो, पाप धुले इस पूरे के पूरे देश से, पूरी दुनिया से, और जहां जहां पर जंग चल रही है वहां पर शांति की पुनर्स्थापना हो। हम तो सिर्फ यही इसी बात की दुआ कर सकते हैं, इसी बात की प्रार्थना कर सकते हैं कि जल्दी से जल्दी सब कुछ ठीक ठाक हो जाए। क्यों प्रदीप जी? एग्जैक्टली सर, द एनर्जी, द पूरी शक्ति जो आपने कहा कि पूरे जगत यूनिवर्स में जो फैला हुआ है, वी मेक द अल्टीमेट यूज ऑफ दैट, एब्सोल्यूट यूज ऑफ दैट, जो सच्चाई और नेक रास्ते पर चलना और काम, गरीब जो पुअर एंड डाउनट्रोडन, जो मोदी जी हमेशा बोलते हैं, गरीब गरीब से गरीब लोगों का सेवा करना। व्हाट ही सेड मेक्स अ लॉट ऑफ सेंस। व्हाट मोदी जी सेड, देयर आर नो कास्ट। बिल्कुल, देयर आर ओनली रिच पीपल एंड पुअर पीपल। एग्जैक्टली, सीधी बात है साहब, अमीर हैं और गरीब हैं और मैं गरीबों के साथ खड़ा हूं, ऐसा मोदी जी ने कहा है। सीधी सादी बात है। और दूसरी चीज है, एवरीबॉडी इज वेरी इंप्रेस्ड विद द मैनर इन व्हिच मिस्टर मोदी said that we stand by Israel. Exactly. हम लोग इजराइल के साथ खड़े हैं आतंकवादी हमलों के खिलाफ, क्योंकि भारत ने ये सफर किया है, हमें मालूम है क्या पीड़ा होती है आतंकवादी हमलों की, और हमें मालूम है जब दुनिया के लोग जो हैं, बाकी लोग जो हैं, ऊपर नीचे करते हैं। So unequivocally the Prime Minister of India Mr. Narendra Modi said that we stand by Israel. Exactly sir. And the whole of India stands by him. Let's be very clear. क्योंकि साहब देखिए, हम लोग, भारत की विदेश नीति क्या है? फिलिस्तीन को अपना स्वतंत्र देश मिलना चाहिए, वी एग्री। लेकिन जो हमस है, जो आतंकवादी हमला उन्होंने इसराइल पर किया, द टेररिस्ट एक्शन ऑफ हमस ऑन इनोसेंट इजरायलीज, पीपल हु वर अटेंडिंग अ म्यूजिक फेस्टिवल, यू किल्ड किड्स, you murdered kids, you kidnapped kids, you stripped women and you know tied them up onto trucks, spat on them with your feet on top of them, aur uske upar aap ye bol rahe hain ki aap ye islam ke naam pe kar rahe hain, lanat hai tum par, and you slaughtered small infants which is terrible. Nobody in the world, in fact as you said, one of the main clerics from India said that this is not Islam. He said this is not Islam. He said very very clearly, आप इस्लाम के नाम पर जो काम कर रहे हैं बिल्कुल गलत कर रहे हैं, because it says so in the Holy Quran. It says so as far as the Prophet Muhammad, may peace be upon him, what he said very clearly, even during war, you cannot attack old people, you cannot kidnap them, you cannot attack women, and you cannot attack children. This is what the Prophet of Islam himself said. So how are you Islamic? I mean, this is terrible, absolutely terrible. Right. Do we have Mr. Atul Shah with us? I believe we have Mr. Atul Shah of the BJP with us. Is he with us? There we go again. I thought Mr. Atul Shah was with us. So why do we have to wait for another 5 minutes? Which is very strange. Sir, Sharad Pawar just talked, he raised the issue about Palestine. Yes. He said, we are with Palestine. Now, Sharad Pawar says, his sentiments are with Palestine. He says, right from Indira Gandhi and all the other prime minister that we had toed the line that we have to be with the Palestine cause. Now, Sharad Pawar ji is Prakar se bolna. He is always, you know, where things are. He always, when Narendra Modi ji tha, Pawar sahab has always taken a balanced step, Sharad Pawar ji. But here, he wanted to differ. No, but the point is, the whole Mr. Sharad Pawar has not said anything different. The fact remains that the government of India has also come out with a proper statement that we are with the Palestinians. We are with their struggle to have an independent nation of their own. That has been India's position right from day one. So it is not as if Mr. Pawar has said anything new. He may not have condemned Hamas, which is very strange. I don't know why. But then after all, do remember, Mr. Pawar is the same person who on March the 12th
1993 talked about a fifth bomb blast, if you remember that. Exactly, sir. So I'm not surprised. उसमें कोई surprising बात तो है नहीं कि जहाँ तक एनसीपी का सवाल है, राष्ट्रवादी का सवाल है, उनका तो मतलब थोड़ा रुख जो है जरा अलग ही रहता है. लेकिन वो किसको आप अपीज करने की कोशिश कर रहे हैं भैया? आज भारत का जो मुसलमान है वो भी बड़ा हो गया है, उसको भी मालूम पड़ गया है कि उनके इंटरेस्ट कहाँ हैं. तो ये सब आई डोंट थिंक इट्स गोइंग टू वर्क नाउ. आई थिंक इन फैक्ट इट माइट वर्क अगेंस्ट मिस्टर पवार एंड द एनसीपी, बिकॉज़ व्हाट आर यू ट्राइंग टू डू? क्योंकि देखिए साहब, आतंकवादी आतंकवादी हैं, आतंकवादी हमला है. और अगर कोई ऊपर नीचे करेगा वहां पे, इफ एंड बट करेगा, तो पूरे देश की जनता उसको माफ करने वाली नहीं है. सीधी सादी बात है प्रदीप जी, हम लोगों ने 26/11 देखा है. उसके पहले हम लोगों ने देखा है यहाँ पर क्या हुआ, गेटवे ऑफ इंडिया का बम ब्लास्ट, मामलदरी रोड का बम ब्लास्ट, अलग अलग जहाँ पे गाड़ियों में बम ब्लास्ट, 6 जुलाई वाले दिन, 8 जुलाई वाले दिन बम ब्लास्ट हमारी वेस्टर्न रेलवे के ऊपर. ऐसा नहीं है कि हम लोगों ने नहीं देखा है. तो अगर कोई भी आज आतंकवाद के ऊपर कोई नरम रुख अपनाएगा तो जयराम जी की, सीधी सादी बात है, आपका भी राम नाम सत्य होने वाला है. फिर let's go across to Mr. Atul Shah. Mr. Atul Shah with us right now. Atul Shah saab, namaskar. Sir, aapka awaaz theek nahi aa raha hai. Meri awaaz theek nahi aa rahi hai. Mujhe malum tha ki meri awaaz theek nahi aa rahi hogi. Ji. Abhi theek hai sir? Ha, abhi aa rahi hai. Abhi aa rahi hai. Thank you very much, sir. So Atul Shah saab, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कहा हम इसराइल के साथ खड़े हैं हमस के खिलाफ, और पूरा देश प्रधानमंत्री जी के साथ खड़ा है. लेकिन शरद पवार जी की तरफ से आज जो स्टेटमेंट आई है, वक्तव्य आया है कि हम फिलिस्तीन के साथ हैं, इट इज द सेम, इट इज द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया पॉलिसी. लेकिन उन्होंने हमस को कंडेम नहीं किया है. अतुल शाह साहब, मैंने यही दिस पीपल, ये वोट बैंक पॉलिटिक्स की बात हो रही है जी. हमास जो क्रूरता की है उसको तो खंडन करना चाहिए था जी. उसने तुरंत 2 घंटे के बाद कंडेम किया था. ये सारे मुस्लिम मतों के लिए सब राजनीति हिंदुस्तान में चल रही है जी. और आप तो देखो, फ्रांस में वो हमास के फेवर में आंदोलन कर रहे थे, फ्रांस गवर्नमेंट ने वो नहीं होने दिया जी. ये देखिए, बड़ी मांग आ रही है कि जब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का स्टैंड है कि वी आर एंटी टेररिस्ट, यस, समाज के विरोध में है, सारा देश उसके पीछे रहना चाहिए. धर्म तो बाद में आता है जी. आतंकवादी का तो हमने इतना सालों से झेला है, और आगे क्या होगा? तो हमने तो हमास का विरोध किया है और सारे लोग विरोध करेंगे सर. पूरा हिंदुस्तान विरोध कर रहा है इसका. और ये वोट बैंक पॉलिटिक्स की जो आप बात कर रहे हैं, आपको क्या लगता है कि इनको वोट मिलेगा ये कह के? आवाज क्या? कैन वी डू समथिंग अबाउट द ऑडियो प्लीज? प्रदीप जी, व्हाई डोंट यू ट्राई आस्क मिस्टर अतुल शाह, परहैप्स योर माइक माइट वर्क. नो, आई डिड नॉट अंडरस्टैंड. द सेकंड क्वेश्चन दैट यू आस्क्ड हिम वाज व्हाई वोट बैंक पॉलिटिक्स. यू आर टॉकिंग अबाउट वोट बैंक पॉलिटिक्स. डू यू थिंक मुस्लिम्स विल एक्चुअली वोट फॉर द एनसीपी if he talks like this? I mean, this is terrible. Atul Shah sahab, Atul ji, can you hear Bajaj sahab? He said, do these vote bank politics really affect now? Does it materialize now? Unfortunately, so this is amazing. I mean, oh god, we've been getting this audio problem now for the last 3 or 4 days every day. There has been an audio problem. I don't really know why. हर रोज कोई ना कोई ध्वनि में कोई प्रॉब्लम आ रही है हम लोगों की. लेकिन प्रदीप जी, मुझे नहीं लगता कि आज की तारीख में भारत का मुसलमान किसी ऐसे शख्स के लिए या किसी ऐसे संगठन के लिए वोट करेगा जो आतंकवादियों के समर्थन में खड़ा होगा. सीधी सादी बात है, यू हैव टू कंडेम टेररिज्म अनइक्विवोकली विदाउट एनी इफ्स एंड बट्स. Let's be very exactly, sir. Exactly. I mean, things are changing. Now, if you see the entire, har cheez dekho. Now, if you take an example of a India-Pakistan match, जी. आप वहाँ के पूरे crowd के mentality अब देखिए. It is clearly assertive. It is totally nationalism, जो हम लोग बोलते हैं कि राष्ट्रवाद को एकदम spirit है पूरे हर व्यक्ति में, and they are not going to tolerate anything against the interest of the country.
in words, in gesture, or any methods that you talk about. So the mood of the nation is absolutely clear. The days of appeasement seems to be over. Now, if you still think of utilizing the same appeasement rules as on today, it is going to fail. It's not going to succeed. Absolutely. So political leaders have to wake up. Wake up. I think India Alliance understood when Mallikarjun Kharge first, the Congress total statement was that it denounces Hamas terrorist attacks on Israel. That's what it said. But then after 2 days, when they came out with another statement supporting Palestine cause, there was a huge upheaval in the social media. Yes. And then the mood of the nation was there. But the India Alliance wrote to Meta that the social media hatred posts is hurting the sentiments of disharmony, harmony, and disharmony is causing more disharmony, hatred. So you need to control it. So the mood of the nation is absolutely clear, sir. Where terrorism is concerned, sir, there are no compromise. It's a Modi statement. Sir, there can be no compromise on terrorism. Let's be very clear. We have suffered from terrorism over so many years. In Mumbai, we had so many terrorist attacks right here in front of you and I. We have seen it ourselves. We have covered it ourselves. We have reported on it ourselves. हिंदुस्तान में और बम को ये मालूम नहीं होता कि कौन मुसलमान है कौन हिंदू है. सीधी सादी बातें याद रख लीजिए. बम को ये मालूम नहीं होता. जब बम फटता है हर एक कोई मरता है उसमें. बच्चे भी मरते हैं. आई मीन दिस इज एब्सोल्युटली टेरिबल व्हाट इज हैपनिंग राइट नाउ. एंड बाय द वे द रिएक्शन दैट टुक प्लेस ऑन मेटा एज इन फेसबुक व्हाट्सएप एंड इंस्टाग्राम ऑल्सो टुक प्लेस बिकॉज देयर वर सम इडियट्स सम पीपल इन यूपी सम पीपल इन बिहार एंड एल्सवेयर हु एंड इन केरला बाय द वे who were writing in favor of Hamas. Hamas ke favor mein logon ne shuru kiya bolna. Lihaza samne se reaction to aayega hi. Dusri cheez, ek Pakistani cricketer hai Mohammad Rizwan sahab, wo pehle namaz padhne laga field ke upar aur phir usne kaha ke I dedicate this victory to Palestine and Hamas. Agar is tarike ki agar aap baat karenge to samne se Jai Shri Ram ka nara to lagega na bhai. Ye Hindustan hai. Mera ye kehna hai Ahmedabad mein जय श्री राम के नारों पर आपको ऑब्जेक्शन है. पाकिस्तान के हर स्टेडियम में जब अल्लाह अकबर के नारे लगते थे हर क्रिकेट मैच में. अब तो खैर बहुत अच्छा है कि हिंदुस्तान वहां जाके टूर नहीं करता है. इन एवरी टूर ऑफ इंडिया यू नेम वन मैच इन विच द पाकिस्तानी टीम हैज नॉट बीन वेलकम्ड बाय द होम क्राउड विद अल्लाह अकबर. एंड दी सेम गाइज हु आर राइटिंग अगेंस्ट दैट अगेंस्ट जय श्री राम टूडे दे हैव नथिंग टू से अबाउट व्हाट द इंडियन क्रिकेट टीम हैड टू फेस. I mean, these are double standards. These are absolutely terrible standards. And today's India will not tolerate that. Seedhi saadi baat hai. Agar Pakistan mein Allahu Akbar theek hai stadium mein, toh yahan pe Jai Shri Ram bhi theek hai, bhai. Seedhi saadi baat hai. Exactly, sir. Exactly. So, now the BJP is not wrong when they highlight the 2004 se leke 2014 tak, India faced what Israel is facing now. Yes. They were very, very clear. And after 26/11, the BJP statement is that only way we retaliated was by giving dossiers, file by file, there to Pakistan ko, that these are terrorists, please act on them. That's why when Mr. Modi talked about Israel's right to retaliate against terror attacks, he was absolutely clear. He said, we need to hit them the way we hit in surgical strikes. We need to hit them the way we hit them in Balakot strikes. Now, this is what a resurgent India is all about. जी. We are not going to tolerate. और 2004 से लेके 2014 तक जो बीजेपी का कैंपेन है कि इंडिया फेस द ब्रंट व्हाट इजराइल इज फेसिंग नाउ. Were they wrong? They were not. 2008. I think we've got 2008 Mr. Atul Shah back. Blast. Yes, yes. I think we've got Mr. Atul Shah back. Mr. Atul Shah, can you hear me now, sir? Yes, it's clear now. Thank yes, you very thank much, you. Sir. So all I'm saying is, today's India is not going to stand for anybody who has an ambiguous attitude to terrorism. आतंकवाद के ऊपर अगर ऊपर नीचे कोई करेगा तो आज का भारत उसको टॉलरेट करने वाला नहीं है साहब. बिल्कुल सही है राजीव जी. जी आपने बिल्कुल सही कहा कि 2008 2011 ये जो बॉम्ब ब्लास्ट एक एक हुए श्रृंखला पे श्रृंखला, मगर 2014 के बाद किसी की हिम्मत नहीं हुई है. इसका कारण है कि गवर्नमेंट सतर्क है और जहां पर भी अपने बॉर्डर पर जो अटैक हुआ पुलवामा, वहां पर तुरंत बिफिटिंग रिप्लाई दिया गया. जी तो दिस शुड बी, बट फिर भी
ये थ्रेट जिससे टेररिस्ट की है ये लोग समझ नहीं रहे हैं, अपने वोट की राजनीति के लिए ये सोच नहीं रहे कि क्या होने वाला है। अगर आज सारा हिंदुस्तान एक होकर सारी लीडरशिप, तो किसी की ताकत है? ये चांस दे रहे हैं ऑपोजिशन, ये हमास को सपोर्ट करके ये चांस दे रहे हैं कि भाई ये हिंदुस्तान में भी हम कभी कुछ कर सकते हैं। बड़ा डर लगता है, मगर गवर्नमेंट नया भारत है, वी हैव टू थिंक अबाउट एवरीथिंग, और सारी चीजों में मोदी जी की सरकार ये सारी चिंता करती होगी, ये पूरे देश के जनता को विश्वास है उनके ऊपर। You know, Atul ji, 2000, BJP is highlighting this very fact that Congress is soft. Congress was soft on terror. Rashtravad, Rashtra Suraksha, they say BJP led by Modi saab is way ahead of what the Congress sentiments were. As you were discussing 2008 blast, Delhi blast, and after that continues 2004 to 2014, various train blasts, Gateway of India blast, and BJP highlights that Batla encounter, senior Congress leaders were weeping for the terrorist, not for the जो शहीद हमारे पुलिस के ऑफिसर हुए उस पर किसी ने आंसू नहीं बहाया, वो आतंकवाद। बीजेपी स्टैंड, बीजेपी इज हाईलाइटिंग दिस। तो सर क्या इस कांग्रेस सॉफ्ट ऑन टेरर सर? अतुल जी, ये सीनियर लीडर, ये सोनिया गांधी रो रही थी ऐसा सलमान खुर्शीद ने कहा, ये क्या है? ये देश का जो ऑफिसर वो मर गया उसकी तो किसको चिंता नहीं है। ये सारी चीजें मुसलमान वोटों के लिए रे, दे वॉन्ट मुस्लिम वोट, और उसके लिए मुस्लिम को भी मिसगाइड करना, देश को भी मिसगाइड करना। अरे देखो इजराइल की बात है, वहां पर नेतन्याहू के साथ सारा वो देश खड़ा है। अभी 2 महीने पहले उनके यहाँ चुनाव हुए, वहां पर अलग अलग थे, मगर वहां पर टेररिज्म के विरोध में सब एक है सारा देश। और ये भी हिंदुस्तान में भी ये होना चाहिए, मगर अनफॉर्चुनेटली ये हमारे ऑपोजिशन लीडर ये अपने वोट के लिए उनको ये एनकरेज कर रही है, ये गलत है। ये देश में ये सारी थ्रेट है, जब हमास कर सकता है इजराइल में तो यहाँ पर तो वो करते ही आए हैं, और भी बड़ा करेंगे। मगर 2014 से जो हमने डिटरेंट कर दिया है उससे काफ़ी स्थिति संभली हुई है, और मोदी जी एक एक चीज का ध्यान रख रहे हैं। जी अतुल जी, यू नो टुडे बीजेपी वाज हाइलाइटिंग थ्रू इट्स सोशल मीडिया दैट इंडिया अलायंस के घटक दल फारूक अब्दुल्ला हिज पार्टी, महबूबा मुफ्ती पार्टी पीडीपी, दे हैव सॉफ्ट कॉर्नर फॉर पाकिस्तान, हिंदुस्तान के विरोधी है, एंड दे हैव अ सॉफ्ट कॉर्नर फॉर द स्टोन पेल्टर्स इन कश्मीर, दैट इज व्हाट द बीजेपी सेड। एंड नाउ आई थिंक स्टोन पेल्टिंग का इंसिडेंट थोड़ा कम हो गया है, थोड़ा कम हो गया, बिल्कुल कम हो गया है। वहां पर एक कश्मीर, नया कश्मीर हो गया है। अब ये क्या करे तो क्या करे, ये हालत है महबूबा की, ये हालत है फारूक अब्दुल्ला की, ये कितनी चमचागिरी की इन्होंने पाकिस्तान की, ये पाकिस्तान के पेरोल पर है ये लोग। पाकिस्तान जैसे नचाता वैसे नाच रहे हैं ये फारूक अब्दुल्ला और ये शेख, ये क्या बोलते हैं उसको, महबूबा मुफ्ती, ये नचाते थे, मगर आज जिस तरह का कश्मीर बन गया 370 जाने के बाद, हाँ छमकले किया अभी देर 2 महीने पहले एक छोटा सा छमकला किया, मगर वो टेररिस्टों को भी खत्म कर दिया हिंदुस्तान की मिलिट्री ने। तो मतलब अब इंडिया कैनॉट टॉलरेट टेररिज्म एनी मोर, वी विल टेक फर्म स्ट्रिक्ट एक्शन, और इसीलिए हमास का विरोध इसलिए कर रहे हैं कि वी आर नॉट विद द टेरर। सारा जो वर्ल्ड में जो सोचने वाले देश है वो सारे ये हमास के विरुद्ध है, ये टेररिज्म के विरुद्ध है। ये टेररिज्म को इन्होंने पैलेस्टाइन का मूवमेंट के साथ जोड़ दिया है, ये जरूर होगा, मगर टेरर, हमको टेरर से मतलब है, इंडिया जीरो टॉलरेंस होगा टेरर पे। ये सारे हिंदुस्तान की जनता आज मोदी जी के पीछे खड़ी है। फैंटास्टिक सर, फैंटास्टिक, बट द ओनली थिंग इज इवन नाउ within the opposition parties and even within some other people, why are they hesitant in condemning Hamas? मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है। आज की तारीख में जो आतंकवादी संगठन है उसको आप कंडेम क्यों नहीं कर रहे? ये बड़ा अनफॉर्चुनेट है, किस तरह की सोच है ये? देश पहले, नेशन फर्स्ट, बाद में बाकी की चीजें, ये जब तक इनके मन में नहीं आएगा तब तक ये ऐसे इरेशनल
अपने धर्म के साथ जाएंगे? नहीं, जिस देश में हम रहते हैं उस देश पर खतरा है आतंकवादी का, तो उसका कंडमनेशन होना चाहिए। आई एम श्योर आज नहीं तो कल ये लोगों को मालूम पड़ेगा। और मैं बहुत पॉजिटिव हूँ, ये सारी चीज़ें जिस तरह से इट इज़ इवॉल्विंग, लोगों को भी अभी जो विरोध कर रहे हैं, जो हमास का साथ दे रहे हैं, उनका भी सोच में फर्क आएगा, ये मुझे पूरा विश्वास है। लेकिन ये बड़ी अजीबोगरीब बात है, सॉरी प्रदीप, बड़ी अजीबोगरीब बात ये है कि मुझे अभी तक याद है हमारे जो डिफेंस मिनिस्टर साहब थे, क्या नाम था उनका, वो जो द जेंटलमैन फ्रॉम केरला हु फेंटेड एट वन एंटनी, मिस्टर एंटनी, हाँ, ये एक आतंकवादी हमला जब भारत के ऊपर हुआ था, उन्होंने कहा था कि इट इज नॉट क्लियर इफ इट इज एक्चुअली पाकिस्तान बिहाइंड इट, उन्होंने ऐसा कहा था, याद है मुझे? हाँ कहा था उन्होंने। तो वही सोच लेकर के अभी तक चल रहे हैं, और उनको ये लगता है कि अगर ये पाकिस्तान की तरफ नरम रहेंगे, आतंकवादी संगठनों की तरफ नरम रहेंगे, तो मुसलमान वोट इनको मिलेगा। क्या भारत का मुसलमान, क्या इनके इनके मुताबिक भारत का मुसलमान गद्दार है? अतुल शाह, नहीं नहीं, मैं यही कह रहा हूं कि अभी ये मुसलमान भी ये सोचने पर मजबूर हो गया है, जिस तरह का अपने देश के बारे में जो चल रहा है, ये गद्दार तो नहीं बोला जा सकता, मैं अभी तो गद्दार किसी को कहूंगा नहीं, नहीं, ये समझते हैं गद्दार है ना सर, ये लोग समझते हैं गद्दार है, मैं आपकी बात थोड़ी कर रहा हूं, मोदी जी तो पहले दिन से कह रहे हैं, मोदी जी तो पहले दिन से कह रहे हैं कि मेरे लिए कोई हिंदू मुसलमान सिख कोई नहीं है, सब हिंदुस्तानी है, ये इनकी, प्लीज डू रिमेंबर, इट इज द सेम मिस्टर शरद पवार हु टॉक्ड अबाउट अ फिफ्थ बॉम्ब ब्लास्ट, इफ यू रिमेंबर ऑन मार्च 12, 1993, चार बॉम्ब ब्लास्ट हुए, उनका पांचवा भी हुआ है, ये तो इनकी थिंकिंग तो ऐसी है सर, टू पैसिफाई द माइनॉरिटीज, दिस इज व्हाट ही हैड टू से, मतलब किस हद तक ये गवर्नेंस करेंगे अपने फायदे के लिए, अपने मुस्लिम वोट को इंटैक्ट रखने के लिए, ये कोई भी चीज पर कॉम्प्रोमाइज करेंगे, ये बहुत गलत है, दिस शुड बी कंडेम्ड। राहुल गांधी जी एवरी डे टॉक्स अबाउट जातीय जनगणना, जातीय जनगणना होना आवश्यक है, इफ वी कम टू पावर इन 2024 द फर्स्ट थिंग दैट वी आर गोइंग टू डू इज कास्ट बेस्ड सेंसस, दैट्स व्हाट राहुल गांधी जी सिंह, ये बैकवर्ड जाने वाले लोग हैं, ये फॉरवर्ड जाने वाले लोग नहीं है। ऑस्ट्रेलिया का नेशनल एनिमल ये क्या है मालूम है? कैंगरू है जी। राहुल गांधी ने सीखना चाहिए, कांगारू इसलिए है कि वो बैकवर्ड नहीं चल सकता है, वो आगे ही दौड़ चलता है, मगर ये किस तरह के प्राणी हैं मुझे समझ में नहीं आ रहा है, ये इतने बैकवर्ड जाना चाहते हैं, ये हजारों साल पुरानी उसके ऊपर जाना चाहते हैं, आज कास्ट का लाने की जरूरत क्या है? देश आगे बढ़ गया है, देश कहाँ के कहाँ पहुंच गया है, और ये बटवाओ, ये जातियों में झगड़ा करवाओ और वोट को हासिल करो, यही इससे, मगर ये हिंदुस्तान की जनता अब ये नहीं मानने वाली है, हिंदुस्तान की जनता मोदी जी का जो नारा है सबका साथ सबका विकास सबके प्रयास से सबका विकास, ये इंडिया दौड़ पड़ा है, और योगी जी ने जिस तरह से वहाँ पर उत्तर प्रदेश में काम शुरू किया है, वो और सारे हिंदुस्तान में ये हवा चल गई है कि हमको बस आगे जाना है मोदी जी के नेतृत्व में, ये विकास की जो राजनीति मोदी जी लाए हैं, और ये गरीबी और जनधन खाते, इतने सारे उज्ज्वला गैस, घर फ्री, पानी, ये बेसिक चार चीजें हैं, वो सरकार ने करनी चाहिए, तो ये सारे में बांट कर ये क्या करना चाहते हैं। मुझे जो आपने बात कही वो बड़ी जबरदस्त बात है, मैं आपसे जानना चाहता हूं कि साहब जब भी दिल्ली में केंद्र में जब भी ऐसी सरकार आती है, मिलीजुली सरकार आती है, जैसे जो क्या नाम है समाजवादी पार्टी हो गई, आरजेडी हो गई, बीएसपी हो गई, ये सब लोग जो हो गए, ये जब भी आते हैं या जरा सी इनको थोड़ी बहुत मतलब शक्ति मिल जाती है वोटों के द्वारा, हमेशा व्हाई डू दे ब्रिंग इन कास्ट फैक्टर्स, मतलब ऐसी ऐसी कास्ट है, इस किस्म की बातें होती है,
कि हमें तो उसके बारे में मालूम ही नहीं है। अब ब्राह्मणों में भी 24 अलग अलग बिस्वा होते हैं, सरजूबारी होते हैं, ये होते हैं, वो होते हैं, ऑल द स्टफ पीपल कम टू नो एज सून एज दीस चैप्स कम इनटू पावर। मतलब ये क्या है, दे वांट टू कीप इंडिया डिवाइडेड। मतलब भारत इसी तरीके से डिवाइडेड रहे हमेशा। मतलब मैं आपसे जानना चाहता हूं अतुल झा साहब। नहीं नहीं, ये इनकी मन, द होल इंटेंशन इज टू बी इन द पावर somehow. जी. But now at the same time what I want to tell you is the people of India are enlightened by the Modi government that the development अपने घर में अपने देश में तरक्की हो, ये लोग समझ गए। ये कितना भी ये प्लॉय यूज करने जाने वाले हैं, ये कास्ट बेस्ड पॉलिटिक्स, ये मंडल, ये सारी चीजें जिस तरह की ये लाए हैं, ये चलने वाला नहीं है। We are very confident ये देश की जनता ये मोदी जी के साथ चल पड़ी है, और ये कितना भी प्रयास कर ले ये देश को बांटने का, ये एक बार तो इनका नारा था, न जात पर न बात पर न किसी के बात पर मोहर लगेगी हाथ पर, ये जात पर ये इनका विरोध कर रहा था, और ये आज वापस लेके आए ये राहुल गांधी। आप लोगों ने इनको डेस्परेट कर दिया है कि मोदी जी को कैसे हराया जाए, तो उसमें आपकी गलती है, तो और क्या करें। नहीं तो मोदी जी ने डराया नहीं, मोदी जी तो अपना काम कर रहे हैं। ये मोदी जी को हराने के लिए सारे ये डॉट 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 अलायंस हुआ है, देखिए क्या होने वाला है। डॉट डॉट, ये डॉट डॉट के बारे में कोई चिंता नहीं कर। लेकिन अतुल झा साहब, आपने कहा, अतुल झा साहब, सॉरी प्रदीप जी मैं टाइम ले रहा हूं थोड़ा सा, आई होप यू डोंट माइंड। अतुल झा साहब आपने कहा कि भाई देखिए जातीय राजनीति बिल्कुल नहीं करनी चाहिए, नहीं करनी चाहिए, मानते हैं सर, जातीय राजनीति हो, धर्म की राजनीति हो, देखो गलत बात है। 21वीं सदी सर, वी हैव रीच्ड द मून, आवर विक्रम लैंडर एक्चुअली यू नो एक्चुअली रोल्ड ऑन द मून, वी हैव गॉट डेटा फ्रॉम द मून व्हिच नोबडी एल्स हैज गॉट, वी शुड बी सो प्राउड। चंद्रयान 1, 2, 3, मंगलयान 1, नाउ द मंगलयान 2 इज गेटिंग रेडी, नाउ वी आर सेंडिंग अनदर स्पेसक्राफ्ट टू वीनस, शुक्रयान जा रहा है। अब सर मैं आपसे जानना चाह रहा हूं, ये सब चीजें जबरदस्त हैं, लेकिन उसके बीच में आपने मराठा आरक्षण प्रॉमिस कर दिया, अब ये हाउ विल यू गेट आउट ऑफ दिस अतुल झा साहब? नहीं नहीं, दिस आई टेल यू, वी आर आफ्टर मराठा को रिजर्वेशन मिलना चाहिए, ये हमारी, ये जब देवेंद्र फडणवीस की भी सरकार थी ये सारा हमने काम कर दिया था। ये महाविकास आघाड़ी ने कोर्ट में बरोबर उसको पेश नहीं किया, तो अब वो ठीक कर रहे हैं, एंड आई एम टू श्योर कि ये जो हमारी सरकार है युति की, ये मराठा को आरक्षण मिलेगा। मराठा आरक्षण आपने जंग, महाराष्ट्र इज बर्निंग नाउ, यू नो जारंगे पाटिल, आप देखो जिस प्रकार आंदोलन चल रहा है, पूरे मराठाओं को इकट्ठा करके पूरे महाराष्ट्र में कैंपेन चल रहा है। छगन भुजबल साहब ने आलोचना किया कि इनको फंडिंग कौन कर रहे है, जरंगे पाटिल जी इतने बड़े बड़े रैलीज कहां से एड्रेस कर रहे हैं। भुजबल साहब का कहना है कि उनका बैकग्राउंड इज वेरी नॉर्मल, ही इज यू नो टू गेट दिस काइंड ऑफ फाइनेंस। एंड देखो शरद पवार जी फ्री हो गए, विदेटीवार इज अगेन पुलिंग, ही सेज वी आल्सो गोइंग टू टेक द ओबीसी रैली, हम भी ओबीसी रैली लेकर निकालने वाले। तो अतुल जी द होल महाराष्ट्र इज इन फायर राइट नाउ। नहीं नहीं, ये इसके पीछे कौन है ये सारी महाराष्ट्र की जनता जानती है, मगर सरकार अपना काम कर रही है, सरकार जो जो करना है, और देवेंद्र जी के ऊपर, एकनाथ शिंदे जी के ऊपर और अजित पवार, दे आर द ट्रू लीडर्स ऑफ महाराष्ट्र, वो इनको न्याय देके रहेगी। ये पॉलिटिक्स कितना भी करने को देखेंगे, कोई फायर नहीं हो रहा है, ये हो रहा है। जरांगे पाटिल को भी अब मालूम पड़ेगा कि कौन है सही, ये किसके हाथ में ये खेले जा रहे हैं, ये भी इनको समझ में आ गया है, और बहुत जल्दी इसका निराकरण हो जाने वाला है। यू नो राहुल गांधी जी मिजोरम में पदयात्रा शुरू कर दिया अतुल जी, एंड ह्यूज रैलीज इन मिजोरम। उन्होंने कहा कि आई विल डिफेंड योर कल्चर, आई विल डिफेंड योर रिलीजन, आई विल डिफेंड योर ट्रेडिशन, दैट इज व्हाट राहुल गांधी सेइंग। तो सर क्या अतुल जी बीजेपी इज कैरिंग दिस पीपल आउट ऑफ कल्चर ट्रेडिशन एंड रिलीजन, दैट राहुल गांधी जी इज प्रॉमिसिंग देम दैट आई विल डिफेंड इट, इज इट अ थ्रेट सर? राहुल जी आई डोंट नो व्हाट, एवरी नाउ एंड देन ही कीप्स ऑन चेंजिंग हिज स्टेटमेंट्स,
एक्सक्यूज मी, दो मिनट के बाद बात करता हूँ। प्लीज हैव सम वाटर सर, नो प्रॉब्लम। या तो राहुल जी की तो बात ही क्या करें, ये देश की संस्कृति, ये देश की पूरा कल्चर बचाने का किसी ने काम किया है तो वो भारतीय जनता पार्टी की मोदी जी के नेतृत्व वाली सरकार ने किया है। ये आप कहीं भी क्या भी कुछ भी बोल सकते हैं, ये मणिपुर करते रहे, अब ये मोहब्बत की यात्रा, ये नफरत की यात्रा कर रहे हैं। अब लोग उनका कुछ, राहुल जी क्या बात कर रहे हैं उनको खुद को नहीं पता है, तो देश को क्या ये समझा सकते हैं। सो यू नो द कांग्रेस इज हाईलाइटिंग बीजेपी, इज रिपोर्ट कार्ड इज फैंटास्टिक अतुल जी, राइट फ्रॉम नेशनल सिक्योरिटी, नेशनलिज्म, राम मंदिर बोलिए, बालाकोट स्ट्राइक, सर्जिकल स्ट्राइक, यूपीआई पेमेंट्स, ये नेशनल कॉजेज है। और हर घर में जैसे छत मोदी साहब ने प्रॉमिस किया 3-4 करोड़, हर घर नल से जल 12 करोड़, हर घर में शौचालय, आयुष्मान, तो ऑल दीज थिंग्स, योर रिपोर्ट कार्ड इज फैंटास्टिक अतुल जी। बट मुद्रा, अभी तो आपने एक 10% योजना ही गिनाई है, ये मुद्रा योजना, ये अपनी हेल्थ के हेल्थ कार्ड, ये सारी जो बेसिक चीजें लोगों को लगती है। और जिस तरह से देश में रस्तों का काम हुआ है, रेलवे का काम हुआ है, वंदे भारत, 200 जगह पर वंदे भारत, मैं तो दंग रह गया हूँ। और अब तो स्लीपर वंदे भारत आ रही, ये अमूल्य परिवर्तन पूरे हिंदुस्तान की रेल में हुआ है। ये आज दुनिया की सबसे बेहतरीन रेलवे सिस्टम पूरे वर्ल्ड में होने जा रही है, ये विजन है मोदी जी का, और उनको साथ दिया उनके लोगों ने, उनकी सरकार ने, वैष्णव हो, जयशंकर हो, नितिन गडकरी जी हो, निर्मला सीतारमन जी हो, पीयूष गोयल हो, ये एक एक नाम मैं गिनाऊ आपको, 24 घंटा ये देश के बारे में सोचते हैं, तब ये रिपोर्ट कार्ड बन सकता है 9 साल का। ये 9 साल सफल, 9.5 साल हो गए हैं, और आज कोई एक क्षेत्र नहीं है जिसको मोदी जी ने स्पर्श ना किया हो, इसको लगता है विजन। और साथ में निरंतर ये नवरात्र के महीना चल रहा है, ये नवरात्र भी एक देवी की उपासना करना, ये ऐसी, और एक भी दिन छुट्टी नहीं लेना, ये ऐसा कोई व्यक्तिमत्व सारे दुनिया में कोई नहीं होगा, तो ये सब समझ रहे हैं। मगर ये डॉट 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 ये मोदी जी को चल रहे हैं, मगर मोदी जी आप देख लीजिएगा, एक अकेला 100 पे भारी उन्होंने जो कहा है वो ही सिद्ध होने वाला है लोकसभा में। एंड आई एम टेलिंग यू इन 2024 इलेक्शन बीजेपी विल क्रॉस 350 मार्क ऑन इट्स ओन, एंड वी विल द एनडीए विल रीच 400। दिस इज व्हाट आई हैव टू से, क्योंकि ये कितना भी कहे देश चल पड़ा है। व्हाट अबाउट द फाइव स्टेट्स मोदी सर, व्हाट अबाउट द फाइव स्टेट्स व्हिच आर गोइंग टू पोल्स इन नवंबर? भारतीय जनता पार्टी विल मेक इट इन ऑल द फाइव स्टेट्स, ऑल फाइव, बिकॉज़ इनका झूठ, ऑल द फाइव स्टेट्स आई टेल यू। आज की तारीख है 16 तारीख अक्टूबर, आप इस दिन याद रखिएगा, हम 3 तारीख को जब परिणाम आएंगे तब आज के दिन को याद करेंगे, क्योंकि अब लोगों ने नक्की कर लिया है। ये सर्वे ये वो सारा आया, उसमें भी मेजोरिटी ऑफ द स्टेट तो बीजेपी को आ रहे हैं, मगर मैं कहता हूं छत्तीसगढ़ भी बीजेपी का आने वाला है, राजस्थान भी होने वाला है, मध्य प्रदेश भी आने वाला है, और मिजोरम भी आने वाला है। ये सारे स्टेट आज भारतीय जनता पार्टी मोदी जी के पीछे, ये सारे से राज्यों की जनता उनके पीछे है, और तुरंत उसके 6 महीने के बाद लोकसभा में ये मोदी ये समझ गए, ये जितना इंडी एलियंस कर रहे हैं उससे लोग भी सतर्क हो गए कि कुछ इसलिए उल्टा भारी मतों से हम जीत के आने वाले हैं। जबरदस्त सर, जबरदस्त। you know, अतुल जी, बैक, जस्ट गोइंग बैक टू शरद पवार जी, शरद पवार जी ने हाल ही में जो मीटिंग एड्रेस कर रहे थे एनसीपी के कार्यकर्ता, ही टॉक्ड अबाउट द वुमन मिसिंग इन महाराष्ट्र, वो गिनती उन्होंने कहा करीबन 19,000 20,000 के आसपास वुमन आर मिसिंग इन महाराष्ट्र। एंड सेकेंड थिंग ही टॉक्ड अबाउट द कॉन्ट्रैक्ट लेबर, बोले बीजेपी हियर डजंट वांट टू इंपोज रिजर्वेशंस, तो हर चीज कॉन्ट्रैक्ट में दे रहे, पुलिस को भी कॉन्ट्रैक्ट में डाल रहे हैं। बोले कि 40,000 के आसपास पुलिस के पोस्ट खाली है, और स्पेशली 10,000 वेकेंट है कॉन्स्टेबल्स और ड्राइवर्स में पुलिस के अंदर। तो बोले कि वो भी, यू नो, यू नॉट, बीजेपी इज नॉट फिलिंग अप, द बीजेपी लेड गवर्नमेंट इज नॉट फिलिंग इट अप, तो दिस इज क्रिएटिंग अ बिग प्रॉब्लम, यू कांट हैव द पुलिस डिपार्टमेंट वर्किंग ऑन कॉन्ट्रैक्ट, दैट इज व्हाट पवार साहब सेइंग।
तो हाउ विल यू रिएक्ट टू व्हाट शरद पवार जी इज सेइंग अबाउट यू नो कास्टिंग एस्पिरेशंस ऑफ देवेंद्र फडणवीस जी एंड ऑल द अदर पीपल हियर. नो नो, शरद पवार जी हैज गॉट नो अदर इश्यूज लेफ्ट नाउ. ही कैन नॉट सी द प्रोग्रेस ऑफ द स्टेट एंड द प्रोग्रेस ऑफ द कंट्री. नाउ इन एज फार एज द कॉन्ट्रैक्ट पुलिस इज कंसर्न, आई डोंट नो व्हाट इज द पॉलिसी ऑफ पुलिस, बट दिस होम मिनिस्टर, द डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर ऑफ महाराष्ट्र, नोबडी कैन कास्ट एस्पर्शंस ऑन हिम. ही विल डू व्हाट एवर इज फिट फॉर द स्टेट. एंड इन एज फार एज 19,000 women are missing, I don't know the figure exactly, if it is there, even for that, this government will be doing it. But I want to ask Sharad Pawar, what happened to the suicide, farmer suicide, what did you do for all these years? You were in government with Congress and with the Uddhavji Thackeray, what have you done for the, we had done all these yojanas, Devendra ji ne jal abhiyan ka पूरे गांव गांव में वाटर का कंजर्वेशन का काम किया जी. मगर आपने सिर्फ टीका की है, टीका करने के लिए आप है, और आपके साथ है कौन अभी? द होल एनसीपी इज विद अजीत पवार जी. लेकिन अनुजा साहब, आई हैव नोन यू अ लॉन्ग टाइम, यू आर अ वेरी रीजनेबल मैन साहब. जो एग्रीकल्चरल एग्रेरियन क्राइसिस, नॉट इवन एग्रीकल्चरल क्राइसिस, एग्रेरियन क्राइसिस जो है वो बहुत साल पहले का है सर. उसके ऊपर सब लोगों को मिल बैठ करके एक सोल्यूशन निकालना पड़ेगा, वरना इट विल कंटिन्यू. जो क्रॉप साइकिल है, बाकी सब चीज़ें हैं, फार्मर्स को किस प्रकार मदद करनी चाहिए. एंड बाय द वे, दिस इज माय पर्सनल बिलीफ, ये मेरा पर्सनल बिलीफ है. इसके बारे में मालूम है, क्वाइट अग्री सर. सर पूरी बात सुन लें, पूरी बात सुन लें, ये मेरा पर्सनल बिलीफ है. मुझे मालूम है कि इसके ऊपर मुझे बहुत गालियां पड़ने वाली हैं. हमारे जितने भी जर्नलिस्ट दोस्त हैं, हमारे जितने भी लोग हैं, सब ये कहेंगे सर, द 3 फार्म लॉज विच वर रिपील्ड शुड नेवर हैव बीन रिपील्ड, दे वर वेरी गुड. Let's be very clear. आज अगर वो farm laws होते, farmers would have been able to sell their produce anywhere. कहीं पर भी जाके कुछ भी कहीं पर भी बेच सकते थे. उनके ऊपर था क्या उगाना है, क्या नहीं उगाना, किस साइकिल में किस तरीके से काम करना है. अब मेरी ये समझ में नहीं आता है कि भारतीय जनता पार्टी has, you know, you have established a new paradigm in terms of communication. आप जितना बढ़िया कोई communicator नहीं है, भारतीय जनता पार्टी जितना. तो ये 3 फार्म लॉस पे हम लोग फेल कैसे हो गए? मैं हम लोग बोल रहा हूं क्योंकि हियर आई एम स्टैंडिंग विद यू. ये बताएं सर कि ये अपनी बात हम लोग किसानों को समझा क्यों नहीं पाए? नहीं, बिल्कुल सही है आपकी बात जी. जो ये 3 लॉस थे वो इतने प्रोग्रेसिव थे, एग्रीकल्चरल क्राइसिस अपने देश की ये सारी चीजों को स्पर्श कर रही थी, मगर जिस तरह के एंटी इंडिया फोर्सेज उनके पीछे लग गई फार्मर्स की, तो हम जब कितना भी समझाए वो समझने को तैयार नहीं थी. आखिर में गवर्नमेंट हैड टू सकम. ये बिल्कुल सही है आपने, ये तीनों कानून जो फार्म लॉस के लिए लाए थे वो सचमुच में स्वामीनाथन जो अभी अभी गुजर गए थोड़े दिन पहले, उन्होंने खुद ने कहा था कि कितने बढ़िया तीनों लॉज है. और ये देश का दुर्भाग्य है, मगर हम इसे बैठने वाले नहीं है. इन द न्यू गवर्नमेंट डेफिनेटली मिस्टर मोदी विल एड्रेस टू द एग्रेरियन क्राइसिस, क्योंकि उनको फार्मर्स की इनकम बढ़ानी है, डबल करनी है, उनके पीछे वो पड़े हैं. एंड देखो सर, काम एक आधा काम कम रह गया है, वो भी उसको एड्रेस होगा. नहीं हुआ ऐसा नहीं, मगर उसमें जो कमियां है, वो जो आपने जैसे कहा कि हमको ये वापस लेना पड़ा, क्यों लेना पड़ा, ये सारी चीजें भी आगे चल के एग्रेरियन क्राइसिस को भी हम दूर करेंगे. इतना मैं मेरे लीडर को जानता हूं, मेरी सरकार को जानता. प्रॉब्लम इज, आई टेल यू, वी आर राइट नाउ इन 2023 सर. अकॉर्डिंग टू वन एस्टिमेट, बाय 2029 इंडिया विल बी फेसिंग अ डिजास्टर इन टर्म्स ऑफ द एग्रेरियन क्राइसिस. जो हम लोगों की सॉइल फर्टिलिटी है, जो चीज नरेंद्र मोदी जी बार बार बोलते रहते हैं, सॉइल टेस्टिंग कराइए, सॉइल फर्टिलिटी कराइए, सॉइल बचाइए, जमीन बचाइए, अपनी जमीन की का जो उपजाऊपन है उसके ऊपर जरा काम कीजिए सर. बाय 2029 वी आर गोइंग टू फेस अ ह्यूज क्राइसिस अनलेस एंड अंटिल वी डू समथिंग ऑन एन इमरजेंसी बेसिस. और ये 3 फार्म लॉज जो हैं, इसके ऊपर अमेंडमेंट हो सकती थी, बहुत कुछ हो सकता था. आई विश वी हैड डन इट, बट एनीवे, आई नाउ आफ्टर द नेक्स्ट लोकसभा. लेकिन फिलहाल अतुल शाह साहब, आपको नवरात्र की बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत शुभकामनाएं. देवी माँ आपको वो सब कुछ दे
जो आज तक आपने अपने लिए मांगा है और देश के लिए मांगा है, आप कुछ कहना चाहेंगे हमारे दर्शकों को नवरात्र के ओकेजन पर? सर प्लीज। सचमुच ये नवरात्र, ये माँ अम्बे की उपासना का जी ये त्योहार है जी, ये शक्ति और भक्ति ये दोनों चीजों का, ये माँ अम्बे को, और मेरे से ज्यादा अम्बे माँ का भक्त कौन हो सकता है। मुझे तो स्वयं माँ अम्बे ने आकर मेरी चिट्ठी निकाली थी, एक 7 साल की बच्ची, राजीव जी जी मेरा परिणाम आपको मालूम है, आई वन बाय अ वोट अ लॉटरी एंड आई वॉज प्रेइंग, मैं और मेरी वाइफ दोनों घर पर, वो और मैं ये काउंटिंग सेंटर पर 3 घंटा ललिता सहस्त्र नाम, ये इतना पावरफुल साउथ का 1000 नाम का ये स्तुति है माता की, ललिता सहस्त्र नाम, आई वॉज लिस्टिंग एक ही मिनट में खत्म करता हूँ। मेरे को जब इक्वल वोट हुए, मैंने माँ को कहा कि माँ मैंने बहुत संघर्ष किया है, मुझे इसमें से निकाल दे, और 7 साल की लड़की आई, अजय मेहता जी ने वो लड़की के हाथ से चिट्ठी निकाली, उसमें नाम अतुल शाह आया, मुझे तो लगता है स्वयं माँ अम्बे मेरे लिए आई। क्या बात है, मैं बिल्कुल सही है सर, जय भवानी, जय माता दी, जय माता जी, जय माता जी, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस सर। तो आप फास्ट कर रहे हैं, आप उपवास पर हैं या नहीं है, मतलब आयु फास्ट? नहीं, मैं उपवास पर नहीं हूँ, मगर मैं एक दिन उपवास जरूर करता हूँ 8 को। तो आज के दिन इस शो के बाद आप जाकर के डांडिया खेलेंगे सर? या बिल्कुल, गरबा में जाता हूँ, डांडिया में जाता हूँ। कहाँ पर और किस जगह पे? अभी अलग अलग जगह पर जाना है, अब मेरे पास तो 3-4 इनविटेशन है, हमारे भार्गव पटेल ने सारा स्टार में ऑर्गेनाइज किया है, वहाँ शायद जाने का प्रोग्राम है। कल रात को मैंने गुजरात गवर्नमेंट का बहुत अच्छा कार्यक्रम वाइब्रेंट नवरात्र मैंने देखा जी, और वो जिस तरह का मोदी जी ने वो प्रथा चालू की थी जब वो मुख्यमंत्री थे, आज भी भूपेंद्र पटेल और वहाँ के राज्यपाल ने वो जो कार्यक्रम हुआ था, सचमुच में देखने लायक था, जो गुजरात सरकार ने अपना ऑफिशियल वाइब्रेंट नवरात्र हो रहा है। वंडरफुल सर, वंडरफुल, वंस अगेन सर, ऑल द बेस्ट टू यू, ऑल आवर बेस्ट विशेस विद यू ऑन द ओकेजन ऑफ नवरात्रि। थैंक यू वेरी मच सर फॉर विशिंग ऑल आवर व्यूअर्स एंड वी विश यू द सेम। जय माता दी, आपको भी, सारे दर्शकों को भी, थैंक यू। दैट्स रियली वंडरफुल सर, नवरात्र इज ऑन, इट्स ऑन, इट्स ऑन फॉर एवरीबॉडी एंड अ ग्रेट टाइम ऑफ द ईयर, वंडरफुल टाइम ऑफ द ईयर, द होल कंट्री चेंजेस, it's changed, but I really and truly wish what Mr. Ignatius did promised, I hope he actually implemented that, we you know, people should be able to relaxations, yeah, people should be able to do the dandiya at least till 12 o'clock raat ke midnight tak to karne do yaar, kya hai ye 10 baje ki deadline, matlab meri samajh ke bahar hai. Another moment with us after a long time, our very dear friend and one of the people we admire really and truly, Mr. Asif Faruqi. Faruqi sahab, गुड इवनिंग सर। अरे गुड इवनिंग सर, मैंने सुना कि आप हमसे बहुत नाराज हैं, चले गए आप, वहाँ का हम नहीं आना चाहते, बजाज साहब के शो में नहीं आएंगे हम लोग, महाराज में रहेंगे, ऐसा हो सकता है सर? क्या सर, क्या कर रहे हो सर? तो आज़े फारूकी साहब, कांग्रेस की तो छवि बहुत बढ़ गई है, जबरदस्त हो गई है, पांचों की पांचों स्टेट में जितने भी सर्वेक्षण आ रहे हैं वो तो यही दिखा रहे, कांग्रेस आगे, यहाँ तक के और तो और छोड़िए, तेलंगाना में भी लग रहा है कि आप लोग BRS यानी KCR साहब की जो पार्टी है उसको बहुत जबरदस्त टक्कर देने वाले, ये चमत्कार कैसे हो गया इसके बारे में? इफ यू रिमेंबर, प्लीज गो अहेड सर, लास्ट टाइम जब हम आए थे तो ये बात हुई थी, उस वक्त कोई ऐसे आसार नहीं नजर आ रहे थे जी, राहुल जी का यात्रा चालू थी जी, और हम लोगों को बहुत उम्मीद थी, जिसका रिजल्ट अब आज आप देख रहे हैं कि आप ग्राउंड पे हैं, आप चीज़ों को महसूस कर सकते हैं, और आपने बताया तो बड़ी खुशी हुई। मैं अगर यही बात बोलता तो शायद लोगों को ये लगता कि भाई ये उसके चाहने वाले हैं, कांग्रेस के हैं, तो ऐसे ही बोलेंगे, लेकिन जब आपने ये कहा है तो आज मुझको भी बड़ी खुशी हो रही है। और पहली बार ऐसा लग रहा है फारूकी साहब सर, पहली बार ऐसा लग रहा है कि जयपुर जो है यानी राजस्थान जो है वो अपनी प्रथा तोड़ने जा रहा है। राजस्थान में हर बार प्रथा होती है कि एक बार कांग्रेस की सरकार आती है फिर बीजेपी की सरकार आती है, फिर कांग्रेस की सरकार आती है फिर बीजेपी की सरकार आती है, इस बार लगता है गहलोत साहब रिपीट करने वाले हैं, लग ऐसा रहा,
उनके पास सामने जो है लोगों के पास चेहरा ही नहीं है, एक बीजेपी के पास अब वहाँ पे चेहरा ही नहीं बचा है जी। उन्होंने तो इस तरीके से इस चीज़ को ख़त्म कर दिया, बल्कि मैं कोट नहीं करना चाहता किसी का नाम लेके, लेकिन बीजेपी के एक बड़े लीडर ने कहा कि साहब मोदी जी को लोग चाहते हैं, बीजेपी को नहीं चाहते। नहीं, लेकिन एक बात तो ठीक है, प्रदीप जी भी इसमें मुझे लगता है सहमत होंगे इस बात से, मोदी जी के चेहरे पे आप लोकसभा का चुनाव जीत सकते हैं, लेकिन जहां तक स्टेट इलेक्शन का सवाल है भाई, मोदी जी मुख्यमंत्री तो नहीं बनेंगे ना, मोदी जी इज नॉट गोइंग टू बी चीफ मिनिस्टर, तो आप कैसे जीतेंगे सर मोदी जी के चेहरे पे? आप मध्य प्रदेश में भी देख लीजिए, शिवराज सिंह चौहान साहब का नाम ही नहीं आ रहा वहां पे कहीं पर भी, मतलब ये क्या, एनी वे बट गुड फॉर यू, जहां तक कांग्रेस का सवाल है। और अभी तो जैसे प्रदीप जी अभी बता रहे थे, राहुल गांधी जी ने माशाल्लाह मिजोरम में पदयात्रा शुरू कर दी है, वहां पे वहां पर भी जबरदस्त सपोर्ट मिल रहा है, फैंटास्टिक। बट उसमें आसिफ जी, राहुल गांधी जी बहुत अहम मुद्दा वहां पर बोल दिया, लोगों से मिलते उन्होंने कहा कि आई विल डिफेंड योर कल्चर, आई विल डिफेंड योर रिलीजन एंड आई विल डिफेंड योर ट्रेडिशन, और कांग्रेस के सोशल मीडिया ने इस चीज को बहुत हाईलाइट कर दिया है। क्या देयर इज अ जनरल टेंडेंसी, देयर इज अ जनरल फीलिंग आसिफ जी कि योर कल्चर, योर ट्रेडिशन एंड रिलीजन इज अंडर थ्रेट? आसिफ नहीं, ये तो आप बहुत अच्छे से देख रहे हैं कि सारी चीजें जो है इस गवर्नमेंट के अंदर में एक आम इंसान और की जिंदगी भी थ्रेट में है। तो लीव असाइड कल्चर और रिलीजन और उसकी बातचीत, उसके तरीके, यहाँ तक कि मुझको तो लगता है आप लोगों का ये चैनल भी अगर आपने जरा भी ड्रिफ्ट किया तो वो भी थ्रेटेंड हो जाएगा। तो सर अपने यहाँ पे हर एक कोई कुछ भी बोलना हो बोल के जाता है, अपने को कोई टेंशन नहीं। नहीं नहीं, हम बोल के जाते हैं, आप कुछ भी बोलिए ना। नहीं, हम भी बोलते हैं सर। सर हम भी बोलते हैं सर, बोलिए, हम भी बोलते हैं, हम तो इंतजार कर रहे हैं कोई थ्रेट हो, अभी तक तो हुआ नहीं सर। नहीं, क्या है मगर बजाज साहब बैलेंस कर लेते, बैलेंस कर लेते। हम उस कॉन्टेक्स्ट में नहीं बोल रहे, हम ये बोल रहे हैं कि जब कांग्रेस की सरकार रहती है और जो आजादी एक आम इंसान महसूस करता है, वो आजादी आज आप महसूस नहीं कर सकते, मेरा ये बोलना है बस। और जी नो, आज बीजेपी के सोशल मीडिया में आसिफ जी ये बात कि नेशनलिज्म, राष्ट्रवाद और राष्ट्र सुरक्षा में कांग्रेस, राष्ट्रवाद और राष्ट्र सुरक्षा में कांग्रेस बिल्कुल सॉफ्ट है, दे आर सॉफ्ट ऑन टेररिज्म एंड दे आर सॉफ्ट ऑन नेशनल सिक्योरिटी। सर ये इसके एक लफ्ज में जवाब अगर आपको सुनने में आया, इन लोगों ने कोशिश की, देखिए इसराइल और पैलेस्टाइन के मामले में किस तरह लिया, जो कि आई डोंट नो क्या इनको था कि इन्होंने इसराइल के बारे में सोचा, और फिर दो दिन के बाद आपने देखा कि ये लोग उससे मुकर गए और इनको वो पुराना स्टैंड लेना पड़ा। और कांग्रेस का अगर आप देखें तो उन्होंने एक पूरी CWC में रेजोल्यूशन पास करके एक जो पुराना उनका स्टैंड था उसको उन्होंने बहाल किया, ऑल दो कुछ आपस में डिफरेंसेस रहे, लेकिन उनका एंड रिजल्ट ये आया कि जो हमारा स्टैंड था वो बरकरार रहेगा। लेकिन बीजेपी ने और गवर्नमेंट ने इसराइल का पहले तो वो किया, साथ दिया, फिर उसके बाद वो पैलेस्टाइन के ऊपर आके खत्म हुए। तो मुझको आप बताइए कि ऐसा क्या चेंज आया, ऐसा क्या प्रेशर आया, या उनको क्या ऐसी बात में अच्छाई नजर आई? लेकिन यहाँ तक आसिफ साहब, दिस इज एक्सटेंशन ऑफ व्हाट दे सेड, बीजेपी यहाँ तक बोले नहीं, आगे जाकर ये बोले कि आज इंडिया अलायंस के साथ कौन कौन है, फारूक अब्दुल्ला जी है, महबूबा मुफ्ती है, वो पाकिस्तान प्रेमी है, वो इंडिया विरोधी है, और स्टोन पेल्टर्स जो फत्तरबाज है, फत्तरबाज को सपोर्ट करने वाले लोग आज इंडिया अलायंस कांग्रेस के साथ जुड़े हुए हैं। आसिफ जी, सर देखिए ये सब इनकी अपनी सोच और अपनी बात है। आज ये लोग इंटरनेशनल लेवल पे हम लोगों को जो इतना वेटेज मिल रहा है, जिसको मैं अप्रिशिएट करूंगा कि प्रधानमंत्री जी भी उसको अच्छे से इनकैश करवाते हैं, अच्छा लगता है सर। लेकिन अगर आप देखें कि इन सब मामलों के पीछे कांग्रेस ने कितनी मेहनत की है, आप नॉन अलाइन मूवमेंट को देखिए, 120 कंट्रीज है सर, कब शुरू किया था, 1952 के अंदर शुरू किया था सर, जिसका रिजल्ट आज आपको लग रहा है कि हर देश आपको मान्यता दे रहा है, 120 कंट्री आपके साथ खड़ी हुई है नॉन अलाइन मूवमेंट के अंदर, और इंडिया का उसमें सबसे बड़ा हाथ है, नेहरू जी बीच में खड़े, वो फोटो देखिए कि जब वो कमाल और ये सब लोग खड़े हैं
टर्की के और इजिप्ट के बाबरा कमाल नासर जनरल नासर एंड यूथ हंट ऑफ बर्मा यस तो आज 120 कंट्री को जैसे मिला के रखा उन्होंने yes. तो उसका फायदा आज आपको पड़ रहा है कि अमेरिका जैसा देश भी शायद खुदा न खास्ता मालूम नहीं मुझको तो ऐसा लगता है प्राइम मिनिस्टर जी को ये नहीं समझ में आया कि नॉन अलाइंड मूवमेंट का क्या वो था और वो क्या चीज है लेकिन उनको ये अंदाजा होना चाहिए कि उसके अंदर 120 कंट्रीज है सर और अमेरिका भी इस बात को सोच के घबराता होगा कि भाई ये इंडिया के पास इतनी बड़ी ताकत है और वही चीज आज इंडिया ब्लॉक जो बना है जिसके अंदर आप बोल रहे हैं कि कौन है उसके मुफ्ती महबूबा है और फारूक अब्दुल्ला है सर आप देखिएगा ये देश को जोड़ के चलाने वाली ताकत है उसमें भले से आप इस वक्त मुफ्ती अब्दुल्ला को बोले मुफ्ती महबूबा को बोले या शेख अब्दुल्ला को बोले लेकिन लोगों को जैसे जैसे रियलाइज होते जाएगा पार्टियों को जो रियलाइज होते जाएगा कि किस पार्टी के साथ रहने से देश जुड़ा रहेगा और किस पार्टी के साथ रहने से देश में टुकड़े होने की संभावना है जी। तो लोग उससे दूर हो जाएंगे लेकिन मुफ्ती में लेकिन साहब देखिए महबूबा मुफ्ती और फारूक अब्दुल्ला हिंदुस्तानी है ना कोई बाहर के तो नहीं है अपने ही लोग है ना करेक्ट और दूसरी चीज है बीजेपी ने खुद अलायंस बनाई भाई महबूबा जी के साथ खुद सरकार में रहे वो तो जम्मू एंड कश्मीर में उनको तो कुछ महबूबा जी के बारे में कुछ बोलना ही नहीं चाहिए तो सर इनकी तो हिस्ट्री रही है अभी देखिए एनसीपी को तोड़ के जब इन्होंने गवर्नमेंट बना ली तो कल तक जिसकी बुराई करते थे वो अच्छे हो गए मतलब वो पूरा वाक्य आपको मालूम है और देश जाहिर है एक आम इंसान भी बोल रहा है एक दिन पहले तक उन्होंने एनसीपी के बड़े नेताओं के खिलाफ बोला और दूसरे दिन उनको आ गए तो सब क्लीन हो गए अभी मैं आपके ये प्रोग्राम शुरू होने से पहले एक देख रहा था शरद पवार जी पे वो कीचड़ उछाल रहे थे अरे शरद पवार जी का क्या वो बिगाड़ नहीं पा रहे हैं कुछ ये लोग वो शरद पवार जी की देखिए अकेली शख्सियत बोले मैं अकेला भी रहूंगा एनसीपी में तो मैं इस तरफ हूँ मैं नहीं जाने वाला हूँ कहीं पे भी तो वो हिला नहीं पा रहे वो इनको तोड़ नहीं पा रहे अब रह गया सवाल कि थोड़ी बहुत ऊंच नीच ये लोग क्योंकि सत्ता में है ये लोग हर तरीके से उसको यूज करते हैं तो कर लेंगे उसमें तकलीफें आते रहेंगी लेकिन ये इंडिया ब्लॉक देखिएगा जैसे जैसे टाइम पास होगा वैसे वैसे ये बहुत स्ट्रांग बनता जाएगा सर इसके पहले क्या प्रदीप जी आए इसमें एक मिनट प्रदीप जी इसके पहले आए हैं मैं आपसे जानना चाहता हूँ सर जी अभी तक तो राहुल गांधी पप्पू थे पप्पू अब रावण बन गए तो सर वो यार रावण हो सकते हैं पप्पू हो सकते हैं दोनों तो नहीं हो सकते ना बीजेपी ने अब वो पोस्टर छाप दिया कि वो रावण की तरह राहुल गांधी को बना दिया ये किसके पीछे क्या मंशा हो सकती है मेरी सोच के बाहर इनकी एक ही मंशा है कि अगर आप किसी को डरा नहीं सकते उसकी उसको हिला नहीं सकते उसको हटा नहीं सकते तो उसकी छवि खराब करो और वो लगे हुए हैं लेकिन उनको ये नहीं मालूम कि हिंदुस्तान की जो पब्लिक है वो कल भी तेज थी वो चालाक है और समझती है और अब तो और ज्यादा हो गई इनका भी मुखौटा खुल गया है तो वो हर तरीके से कभी पप्पू कभी रावण कभी क्या वो टेररिस्ट तक इन्होंने चीजों को कहा इनको कोशिश की वो पार्लियामेंट में कैसे ना आए अरे एक जीत के आया हुआ एमपी है उसके ऊपर इस छोटी सी बात पे इल्जाम लगाया और उसको कोर्ट के जरिए खारिज कर दिया उसी कोर्ट ने रीइंस्टेट कर दिया इनका क्या चेहरा है सर ये लोग कभी स्टैंड नहीं कर पाएंगे आसिफ जी लगातार कांग्रेस यही है कांग्रेस पे आरोप बीजेपी कर रहे हैं विल कम फर्स्ट टू द यू नो कांग्रेस एलिगेशंस कि बीजेपी इज ओनली टारगेटिंग नॉन बीजेपी रूल स्टेट मध्य प्रदेश में प्रियंका गांधी जी ने कहा कि 250 घोटाले हुए 250 घोटालास इन 18 इयर्स शी वेंट डाउन टू से दैट व्यापम घोटाला 50 लोग मरे 2000 करोड़ के घोटाला नो एक्शन नो यूज ऑफ सेंट्रल एजेंसीज नो सीबीआई नो एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट आप ब्रीदिंग डाउन द थ्रोट ऑफ बीजेपी लीडर्स फिर उन्होंने कहा मेडिकल चक्रवर्ती घोटाला नर्सिंग घोटाला पटवारी भर्ती घोटाला बोले इतने सारे घोटाले 250 गिनाए प्रियंका गांधी जी ने दे सेड बीजेपी इज सॉफ्ट ऑफ करप्शन ऑन करप्शन प्राइम मिनिस्टर मोदी बोल रहे हैं कि भ्रष्टाचार में जीरो टॉलरेंस इन भ्रष्टाचार प्रियंका गांधी जी सेइंग व्हाई नॉट द सेम यार्डस्टिक इन मध्य प्रदेश आसिफ जी इस पर रोशनी डालिए नहीं सर मैं ये नहीं समझता हूँ कि कोई भी प्राइम मिनिस्टर होगा वो भ्रष्टाचार को बढ़ावा देगा मैं ये भी मानता हूँ लेकिन
उन्होंने जिस तरीके से इनकी गवर्नमेंट ने काम किया है पूरे सिस्टम में, कि इनका एक छोटे से छोटा आदमी भी करप्शन में मुलव्वस हो गया, उसको लगता है कि भाई ये गवर्नमेंट में हमको जो भी कर जाएंगे अगर इनके साथ में आए तो उससे करके गुजर जाएंगे, तो वो चीज जो है इस देश के लिए और यहाँ के अच्छे नागरिक के लिए बड़ी खराब चीज हो गई है, जिसकी वजह से करप्शन बढ़ गया है। एंड नो डाउट जो व्यापन हुआ एमपी में, जितने टाइप के करप्शन हुए हैं वो तो खुली किताब की तरह से आप लोगों को उससे ज्यादा मालूम है, हमसे ज्यादा। लेकिन पहली बार देखा है फारूकी साहब, आसिफ फारूकी साहब, और ये मैं लगातार बोलता आ रहा हूँ, तकरीबन हर शो में यही बोलता हूँ, पहली बार 10 साल में मैंने देखा, वेरी फ्रेंकली स्पीकिंग, कि कांग्रेस का जो वर्कर है ना, आम कार्यकर्ता जो है, पहली बार उसमें इतना उत्साह देखने को मिला है, इतनी स्ट्रेंथ देखने को मिली है। और ये कहा, और सब लोग ये कहते हैं कि जिन्होंने भागना था भाग गए डर के, अब जो बचे हैं वो जेल जाने से नहीं डरते हैं, जिसको जो उखाड़ना उखाड़ लो। ये स्पिरिट कहाँ से आ गई सर, वो जरा बताएं। ये स्पिरिट हमारे जो बड़े नेता हैं राहुल जी, आप अगर खुद से देखें, राहुल जी एक ऐसा वाहिद नेता है जो डंके की चोट पे हर चीज बोलता चला जा रहा है। अगर उसे पहले दिन अडानी का लिया, अडानी का कोई भी ताकत उसको ये रोक नहीं पाई कि वो उसके अगेंस्ट ना बोले, और वो धड़ल्ले से बिल्कुल फेस पे आके हर चैनल पे हर प्लेटफॉर्म पे आके उसने बोला ये चीज गलत हो रही है, और वो लोग उसको प्रूव नहीं कर पाए उनकी बात को कि राहुल जी झूठ बोल रहे हैं, और आज तक लेके चल रहे हैं। बहुत कोशिश की गई कि अडानी का मामला राहुल जी ना बोले, लेकिन तो देशवासियों के अंदर एक समझ लीजिए राहुल जी के तई और इस नेता के तई भरोसा कायम हो गया है कि कोई तो है जो हमारी बात को किसी भी तरीके से वहां पहुंचाता है और डरता नहीं है सर। और प्रदीप जी सबसे बड़ी बात ये, राहुल जी को देखिए ना, मोटरसाइकिल पे गए लद्दाख तक, चल के गए कन्याकुमारी से लेकर, ये बाप बाप कहां तक, और कश्मीर तक 3,500-4,000 किलोमीटर आदमी चला हो, और ट्रक वालों के साथ, मतलब खेत में वो जो धान की जो फसल होती है, धान की बुआई होती है, उसमें वो खड़े हैं साथ में, आई मीन फैंटास्टिक। और साथ में फिर दिल्ली में आकर के वो जो तरखान मार्केट जो है, वो जो क्या है, वो सुतार की जो मार्केट होती है, हर छोटे बड़े लक्कड़ मंडी जो है, वहां बैठ करके उनके साथ काम कर रहे हैं। फैंटास्टिक सर, जबरदस्त, मानना पड़ा। बट आसिफ जी, बीजेपी का प्रोपेगेंडा है कि कांग्रेस इज नॉट बॉदर्ड अबाउट जो गरीब से गरीब लोग हैं, डाउन ट्रोडन, कांग्रेस इज नॉट बॉदर्ड अबाउट देम। दे आर सेइंग दैट फोटो अपॉर्चुनिटीज है, फर्नीचर मार्केट जाते हैं वो फोटो अपॉर्चुनिटी, राहुल गांधी जी खेतों में जाके किसान के साथ बैठे, दे आर ओनली टॉकिंग अबाउट फोटो अपॉर्चुनिटीज। बोले 60 साल कांग्रेस के थे, बीजेपी के जो अभी बोलते हैं 9 साल बेमिसाल, और रिपोर्ट कार्ड लेके घूम रहे कि देखो मोदी जी ने इंटरनेशनल, नेशनल और घर से घर आवास योजना, हर घर नल से जल, हर घर में शौचालय, आयुष्मान, गैस, तो दे आर ग्रोइंग विद रिपोर्ट कार्ड सेइंग दैट राहुल जी इज जस्ट डूइंग फोटो अपॉर्चुनिटीज। आसिफ जी, वुड यू लाइक टू डिफर ऑन दैट? नहीं सर, बिल्कुल, आप अगर देखें तो राहुल जी ने कभी भी सेल्फी लेने की कोशिश नहीं की और न दी। फोटो अपॉर्चुनिटी तो सिखाया हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब ने, बल्कि सेल्फी का नाम ही पड़ गया प्राइम मिनिस्टर मोदी सेल्फी। तो फोटो का तो कभी भी ये चलन राहुल जी के दिमाग में था न है और न आगे रहेगा। उन्होंने चीजों को काम किया है। अब आप आइए स्वच्छ, वो तो एक साहब ने बहुत अच्छा लिखा कि ये सेंट में लगा हुआ और डिटॉल से धुला हुआ कचरा जो है यहाँ उठाया जा रहा है, और उसका एक फोटो देखिए। तो इस किस्म की चीजें कल तक हम और आप समझते थे, लेकिन अब ये जनता के बीच में चली गई। लेकिन राहुल जी की जो पोजीशन इन लोगों ने पप्पू है और ये है और वो है की थी, वो उस चीज से निकलते हुए, क्योंकि उन्होंने उसके अंदर अपना ताकत डाली और एक ट्रस्ट कायम किया पब्लिक के अंदर, जो कि अब बाहर आ रहा है, तो पब्लिक को उनके ऊपर भरोसा आ रहा है। इसकी वजह से आज न सिर्फ राहुल जी की पोजीशन क्लियर हो रही है, बल्कि कांग्रेस एक बड़ी ताकत जो पहले थी उसकी छवि बहुत क्लियर होकर लोगों के बीच में आ रही है, और लोगों को लग रहा है कि कोई भी अगर हमको किसी भी गड़बड़ से बचा सकता है आइंदा आने वाली, तो ये कांग्रेस पार्टी है और राहुल गांधी। और दूसरी चीज क्या है फारूकी साहब, इस वक्त हमारे साथ हैं फारूकी साहब कांग्रेस से, क्या हुआ है कि मुझे ऐसा लग रहा है कि पिछले 2 या 2.5 साल से कांग्रेस अपनी रूट्स की तरफ, अपनी जड़ों की तरफ वापस गई है।
बीच में थोड़ा सा डिरेल हो गया था थोड़ा बहुत, अभी जा करके पूरा गांधी जी का बताया हुआ तरीका, जिस तरीके से चलना है, लोगों के बीच में जाना है, पदयात्रा करनी है, लोगों से मिलना है, ये सब शुरू हुआ है पिछले 2.5 साल से, तो उसकी वजह से भी आप लोगों को बहुत एडवांटेज मिला है, बिकॉज इन द मिडल इट सीम्ड एज़ इफ यू हैड फॉरगॉटन योर रूट्स, लगा ऐसा रहा था कि कांग्रेस जो है अपनी जो जड़ें हैं, अपना जो इतिहास है वो भूल गई है, अब आप लोगों को याद आ गया है कि ये कांग्रेस है भाई, ये गांधी जी की कांग्रेस है, तो लोगों को जागना पड़ रहा है, तो आई थिंक दैट्स वंडरफुल। अगर आप इसका जवाब चाहे, वो जब हम सत्ते से बाहर हुए तो बीजेपी ने डायरेक्ट हमारे नेताओं पे अटैक किया, जिसमें थोड़ी हलचल हुई, जो पब्लिक को भी नजर आई, हमको भी नजर आई कि कोई इधर जा रहा है, कोई उधर जा रहा है, तो आपको लगा कि हम लोग थोड़ा बहक गए, ऐसा नहीं था, कांग्रेस कल भी वैसी थी जो आज है और उस पर कायम रहेगी आइंदा आने वाले दिनों में, यही तो फर्क है बीजेपी और कांग्रेस में। राइट टू फूड एक्ट, राइट टू फूड एक्ट वॉज ब्रॉट बाय द कांग्रेस, कांग्रेस आज मल्लिकार्जुन खड़गे साहब पूरे आपके कांग्रेस ने इस प्रकार से हाईलाइट किया कि राइट टू फूड एक्ट हमने लाया था कि गरीब से गरीब आदमी को एक डिसेंट मील मिले। मल्लिकार्जुन खड़गे साहब का कहना कि आज के तारीख में 74% ऑफ इंडियंस कैनॉट अफोर्ड अ हेल्दी मील, हेल्दी मील अफोर्ड नहीं कर पा रहा है, 14 लाख बच्चे जो है दे आर बैडली एंड सीवियरली मैलनरिश्ड है, प्रॉपर डाइट और फूड नहीं मिल रहा है। दिस इज मोदी साहब का कहना है कि हमने इतने करोड़ लोगों को एकदम यू नो जो पॉवर्टी लाइन से ऊपर लेके आए, बट ये जो स्टैटिस्टिक्स है बहुत बहुत यू नो दिल को बहलाने वाली स्टैटिस्टिक्स है। आसिफ जी जो मल्लिकार्जुन खड़गे साहब ने कहा कि यू कांट 74% ऑफ इंडियंस कैन नॉट अफोर्ड हेल्दी मील, आसिफ साहब एंड दैट इज 9 साल बेमिसाल बीजेपी का कहना है। हाउ डू यू आप कैसे देखते हो उस चीज को? नहीं सर, ये अगर आप जाके देखे तो हमारे गाँव में और इंटीरियर्स के अंदर ये बातें आपको साफ जाहिर होंगी कि खड़गे जी जो बोल रहे हैं वो बहुत ही परफेक्ट बोल रहे हैं। बीजेपी ने एक काम किया है, इलेक्शन के वक्त वो उनके 2000 रुपये का गरम गरम नोट भिजवा देते हैं, पैसा उनको लगता है कि ये उन्होंने का फूड भेजा है और उनको महीने में खाने के लिए भेजा है, लेकिन ऐसी कोई वो बात नहीं है, ये सिर्फ अपने इलेक्शन को गर्म करने के लिए और वोट पाने के लिए गरीब बस्तियों में कर रहे हैं। अब वो गरीब बस्ती वाले भी समझ गए हैं और मेरे ख्याल से उसका रिजल्ट आपको ये 5 स्टेट जब आएगा तो उसी वक्त नजर आ जाएगा। अब तो 2000 का नोट भी बंद कर दिया सर, अब क्या होगा? ये तो इसीलिए बंद कर दिया ना, आप दूसरे तरीके से कुछ करेंगे सर। लेकिन ये बता दें सर, ये 5 स्टेट की जो इलेक्शन है इसमें आपको क्या लगता क्या होने वाला है, जरा बता दें। बदनाम हो चुके हैं कि बच्चा बच्चा इनको जो है नफरत करने लगा है इनके अपने करतूतों से, कांग्रेस ने कुछ किया नहीं किया वो तो सेकेंडरी है, इनके अपने इनके करतूत ऐसे थे, इतने स्कैम हुए हैं जो पब्लिक के बीच में हुए हैं तो वहाँ ये गायब है। आप आ जाइए राजस्थान के अंदर, राजस्थान के अंदर इन्होंने इतनी चालाकी की सिंधिया से, क्या नाम है अपने वसुंधरा राजे जी, वसुंधरा जी के साथ, कि वो एक थोड़ा बहुत फेस था इनका, वो भी फेस चला गया इनके जी, और अगर ज्यादा ये उसके ऊपर हाथ पैर करेंगे तो उससे भी हाथ धो बैठेंगे, तो इनके पास राजस्थान में तो कोई फेस है ही नहीं, और छत्तीसगढ़ और तेलंगाना तो आप देख रहे हैं कि एवरी डे इंप्रूव होता चला जा रहा है। तेलंगाना बीजेपी डज नॉट हैव टू मच ऑफ अ प्रेजेंस एक्सेप्ट परहैप्स इन हैदराबाद, हैदराबाद की म्युनिसिपैलिटी में है। पूरे साउथ के अंदर वो लोग पढ़े लिखे लोग हैं, वो समझ रहे हैं इनको, यहाँ तक कि नॉर्थ वाले भी समझ रहे हैं, लेकिन नॉर्थ वालों को इन्होंने थोड़ा करप्शन करके अपने फेवर में रखने की कोशिश की, नॉर्थ वाले भी इनको बहुत अच्छे से समझ गए। नो आसिफ जी, राजस्थान में बीजेपी का कहना वो लाल डायरी जो है, रेड डायरी, लाल डायरी, गहलोत सरकार का पूरा छिट्टा उसमें है और हम लोग ढंग से उसी वक्त पर उसको हम लोग ऑफिशियल कर देंगे, पूरे देश देखेगा जो करप्शन अशोक गहलोत साहब के यू नो पूरे गांव में चल रहा था, एंड दैट विल बी अ टोटली अ व्हाइट वॉश ऑफ कांग्रेस, एकदम साफ सुथरा हो जाएगा एंड बीजेपी विल कम बैक टू पावर। ये लाल डायरी में है क्या सर? सर लाल डायरी का उन्होंने 2-4 महीने पहले किया था, अब उनसे कहिए जल्दी कर दे, 20 दिन बाकी है, ना तो लाल डायरी
सफेद डायरी हो जाएगी, उनको कुछ काम नहीं आएगी जो भी डायरी वायरी है। एक एक हमारे मिनिस्टर को उन्होंने डरा के धमका के उन्होंने अपने फेवर में करके ऐसा एक वो निकाला कि लाल डायरी है जिसमें सारा करप्शन का है, ऐसा वैसा कुछ नहीं है। ऐसा होता तो अब तक हो गया होता। एक महीना बाकी है, 20 दिन बाकी है, उनसे कहिए जल्दी निकाले और खत्म करें उसको। तो मल्लिकार्जुन खड़गे साहब बोल दे लाल डायरी में ये लिखा है कि बीजेपी का सुपड़ा साफ होने वाला है, इज इट ट्रू? अभी तक अच्छा फारूकी साहब ये बताएं, सर ये बताएं, व्यक्तिगत सवाल है आपसे, पर्सनल सवाल है। हमारे मुंबई कांग्रेस के बड़े दिग्गज लोग जो हैं वो चले गए बीजेपी में, उनके बारे में कुछ कहना चाहेंगे? सर ये पर्सनल टिप्पणी मत कराइए, आपको नाम मत लीजिए, कोई बात नहीं मैं नाम ले दूंगा बाद में। हाँ देशवासियों को खुद मालूम है, बेचारे बड़ी मजबूरी में गए हुए हैं, वरना इस उम्र में आदमी जाता नहीं है। सर मेरा ये कहना है सारी उम्र बीत गई, बाल सफेद कर लिए कांग्रेस में, सेक्युलरिज्म का नारा लेते हुए, महात्मा गांधी की बात करते हुए, गांधी जी, पंडित जी, सरदार पटेल, मौलाना आजाद, आसिफ अली, इन सब लोगों के बारे में बात करते हुए, और अब जाकर के ये लोग जय श्री राम बोलेंगे? सर ये हर घर में, हर फैमिली में, हर पार्टी में कुछ न कुछ ऐसे लोग होते हैं जो जिसको ब्लैक शीप कहा जाता है, हमारे आपके बीच में भी रहते हैं। लेकिन सवाल वो नहीं है, सवाल ये है कि आपका कोर क्या है, पार्टी का कोर जो है। आपने देखा कि राहुल जी ने कभी भी नहीं छोड़ा, उनके ऊपर इतनी परेशानी हुई, मैडम गांधी को भी इन लोगों ने इंक्वायरी के लिए बुलाया, प्रियंका को परेशान किया, राहुल जी की एमपीशिप तक को इन्होंने खतरे में डाल के उनको वो हाँ सर फॉर हाउ लॉन्ग राहुल गांधी जी इंटरोगेटेड, आई थिंक 36 hours 43 hours, आई एम नॉट श्योर, काफ़ी देर तक उनको कितनी देर तक बिठाया उनको उनके इंटरोगेशन के लिए, क्वेश्चनिंग के लिए, इंटरोगेशन के लिए दो दो दिन चार चार दिन सर बुलाया जी। इनफैक्ट देन राहुल गांधी केम आउट, ही सेड दैट ही वाज विलिंग टू सिट फॉर अ लॉन्गर टाइम, दे गॉट टायर्ड, वो लोग थक गए थे, राहुल गांधी ने कहा मैं बैठता हूँ ना। और जी क्योंकि हमारे लीडर को कोई इस चीज का खौफ नहीं है। अब रह गया नीचे लेवल पे, थोड़ा वो परेशानी कर देते हैं और जिसमें थोड़े मोड़े लालची किस्म के या अपनी छवि को बचाने रखने के लिए, जेल से बचने के लिए दो एक नेता इधर उधर चले गए, लेकिन उससे कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला है। उससे क्लियरिटी आ गई सर आज की तारीख में। देखिए लालू जी को भी उन्होंने वहां परेशान किया, लेकिन लालू और स्ट्रॉन्ग लीडर बन के बाहर, और वैसे भी मुंबई से और महाराष्ट्र से जो गए वैसे भी हारे हुए नेता थे सर, कौन सा जीते हुए नेता थे। अजय जी बहुत इंपॉर्टेंट चीज मोदी जी ने कुछ दिन पहले कहा कि कांग्रेस का जो डिसीजन मेकिंग है वो आउटसोर्स है, आउटसोर्स्ड, वो यहाँ के दिग्गज नेता लेते नहीं है, उन्होंने आउटसोर्स कर दिया है, और ये आउटसोर्स करके जो डिसीजन मेकिंग आता है वो देश हित में नहीं है। प्राइम मिनिस्टर मोदी का अर्बन नक्सल्स है, अर्बन नक्सल्स लेते हैं, अर्बन नक्सल्स भी है, और बीच में बीजेपी का सोशल मीडिया कैंपेन चल रहा चाइनीज गांधी, चाइनीज गांधी, फिर वो न्यूज क्लिक हो गया, फिर कांग्रेस का उनके साथ एसोसिएशन। क्या क्या बड़े दिग्गज नेताओं को कांग्रेस के अंदर बोलने नहीं देते, उनका मुंह पर ताला बांधा हुआ है, ये मोदी साहब का आरोप है कि दिग्गज नेता को बोलने नहीं देते, देयर इज नो इंडिपेंडेंस विद इन द कांग्रेस। मेरे ख्याल से सर हम लोग बचपन से पहली बार जो हाई कमान का नाम सुना वो कांग्रेस से ही तरफ से आया था, और हाई कमान का मतलब ये होता है कि डिसीजन सब लोग लेंगे लेकिन नाम एक जाएगा ताकि कोई डिफरेंसेस आपस में ना रहे। तो कांग्रेस ने कोई आउटसोर्स अगर किया होता तो ये हाई कमान का कोई चीज आती ही नहीं। हाई कमान का मतलब ये नहीं है कि कोई अकेला लेता है, हाई कमान का मतलब है कि ये जो डिसीजन है ये मिला के एक आदमी की तरफ से, और वो है AICC से आता है। हमारे डिसीजन वहाँ पे सारे होते हैं और वहाँ से फिर स्टेट में और अलग जगहों पे आते हैं, जो उनका बड़ा हक है, और बाकी जो स्टेट लेवल के डिसीजन है वो यहाँ स्टेट में होते हैं। तो ये बीजेपी का अपना कहना है और उनकी अपनी सोच है, बल्कि एक आदमी दो आदमी का अगर डिसीजन है तो आप खुद ही देख रहे हैं कि कौन कर रहा है, पूरा देश कौन चला रहा है और कैसे चल रहा है। लेकिन आज फारूकी साहब आपको कहा गया है कि आप तो अर्बन नक्सल हैं, आप नक्सलाइट हैं सर। हाँ हाँ बिल्कुल कहा गया है सर, और उसी का जवाब आपको ये पांच स्टेट देगा, इसी का जवाब देगा। चलिए सर थैंक यू सो मच, आपको नवरात्र की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आपको भी सर,
और आप इतने दिनों के बाद आए, मैं तो सोच रहा था क्या हो गया, फारूकी साहब नाराज हो गए, पता नहीं क्या, इनके घर जाना चाहिए, घर पे दावा बोलना चाहिए। अभी तक मुझे याद है क्या क्या खूबसूरत मटन खिलाया था सर आपने हमें, आपके घर में जबरदस्त था। बिल्कुल, अभी रात्रि के बाद आएंगे आपके पास, दशहरे के बाद आएंगे। बीच में ऐसा लगने लगा था कि आपके दिल का भी ऑपरेशन हो गया है, क्या बात है। बात नहीं सर, आज बात करके अच्छा लगा। नहीं, यहाँ पर नहीं होता, नहीं हुआ सर, यहाँ पर कुछ नहीं हुआ, क्लीन दवा से ठीक हो गया। हाजिर फारूकी साहब, यहाँ पर कोई ऐसी बात नहीं होगी, ये याद रख लीजिए हम लोग। थैंक यू सर। नहीं नहीं नहीं, आई अंडरस्टैंड सर, आपने हमेशा छोटे जो ग्राउंड लेवल की चीजें उसको उठा के लेके आए इतने ऊपर, हमारे जैसे लोगों को आपने बिठा के हमारी चीजों को सामने दिखाया है और ख्याल किया है, तो मेरे ख्याल से ये आपका अपना अनुभव है जो 5 स्टेट का है और बहुत सही है सर, और बहुत जल्दी आप उसको 1 महीने में इंशाल्लाह रिजल्ट। आई लव द वे ही इज बीइंग मॉडेस्ट, बहुत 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 अपने आप को जरा नीचा दिखा रहे हैं, असल में बहुत बड़े लीडर हैं फारूकी साहब, इनकी पहुंच कहां कहां तक है, पूरा नेटवर्क है इनका साहब। आज भी अगर ये मोदी जी को फोन करें तो मोदी जी लाइन पर आते हैं। अरे सो स्वीट ऑफ यू टू से सर। फारूकी साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए, थैंक यू, थैंक यू सो मच। आपका भी शुक्रिया, आपका नमस्कार सर, नमस्कार, थैंक यू। Well, it was a real pleasure talking to Hazir Farooqi. It was a long time, and he seems to have grown younger, by the way. Yes. At least he looks younger. And I saw that lovely picture of Mrs. Sonia Gandhi right behind you, which is fantastic. Yes. And at the moment with us, the very handsome, very nice looking, very articulate and very committed man from the Maharashtra Nav Nirman Sena, Mr. Ketan Naik. Right now with us, Ketan Naik साहब, नमस्कार सर। नमस्कार, नवरात्रि की शुभकामनाएं। नवरात्रि की आपको भी शुभकामनाएं। जय भवानी, जय शिवाजी, जय माता दी सर, जय माता दी, जय माता दी। केतन नायक साहब, ये बताएं, आदरणीय सम्माननीय राज ठाकरे जी की मीटिंग हुई, भूसे साहब के साथ भी हुई, अलग अलग लोगों के साथ भी हुई, तो उसका आगे नतीजा क्या निकलने वाला है, आपको लगता है कि कोई नतीजा निकलेगा, उसके बारे में जरा दर्शकों को थोड़ा स्पष्ट करें कितना अच्छा। सर, महाराष्ट्र की जनता के लिए जिस भी मुद्दे को राज साहब छूते हैं उसमें नतीजा तो जरूर निकलता है, कम ज्यादा का बात हो सकती है लेकिन नतीजा पक्का निकलता है। इस भी विषय को दोबारा राज साहब की तरफ से अगर छुया गया है कि टोल के मुद्दे को आगे लाया गया है तो 100% कुछ लोगों को और महाराष्ट्र की जनता को उसमें रिलीफ तो मिलेगा। आपने देखा होगा कि आज ही जैसे उस मीटिंग में डिसाइड हुआ था, उसके जितने भी पॉइंटर्स निकले थे उसके मुताबिक आज ही कुछ टोल नाकों पे हम लोगों की तरफ से, पार्टी की तरफ से CCTV भी इंस्टॉल कर दिए गए हैं। हालांकि गवर्नमेंट की तरफ से तो इससे पहले ही CCTV लग चुके थे, लेकिन हमारे CCTV आज से इंस्टॉल होना शुरू हो चुके हैं, और एक बार ये CCTV पूरी तरह से लग जाए उसके बाद में रियल टाइम उसका काउंटिंग हमारी तरफ से शुरू होगा, और फिर हम पूरा डेटा सरकार के सामने और जनता के सामने रखेंगे कि किस तरह से गाड़ियों के नंबर में वृद्धि हुई है और किस तरह से टोल की जो कलेक्शन है वो भी सालों साल बढ़ी हुई है। एक एवरेज इस पूरे काउंटिंग से अपने को हमें मिलेगा और उस एवरेज के माध्यम से सरकार को इस मुद्दे पे निर्णय लेना थोड़ा सा आसान हो जाएगा, तो यही हमारी कोशिश है और ये आने वाले दिनों में आपको पता चली जाएगा कि टोल के मुद्दे को किस तरह से हम लोग रिजॉल्व करते हैं। कितना जी, बट यू नो, इज देयर ऑलरेडी, सरकार ने क्या इंप्लीमेंट किया, बिकॉज कल ही मैं ठाणे टोल नाका से जा रहा था, मुलुंड ठाणे, और आई डोंट थिंक दे चार्ज, बिकॉज हम तो इसी निकल गए वहां से, और आते वक्त भी कोई टोल यानी ऐसे नहीं था कि स्कैन करके लेना, ये नहीं, आई डोंट सी दैट, तो हैज इट बीन इंप्लीमेंटेड, बिकॉज हमने शायद टोल नहीं भरा फॉर प्राइवेट कार्स। जो आपका आंदोलन था, राज साहब ने जो लीड किया था आंदोलन, क्या वो ऑलरेडी यशस्वी हो गया? सर, इसमें येलो लाइन का मुद्दा बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर टोल नाके पे ट्रैफिक हो जाती है और ट्रैफिक की जो लंबी लंबी लाइनें होती है वो अगर येलो लाइन क्रॉस करके जाएगी तो ये मुद्दा तो ऑलरेडी इंप्लीमेंट हो चुका है कि अगर ट्रैफिक है तो आपको गाड़ियों को क्लियर करना ही पड़ेगा, फिर उसमें गाड़ियों को रोक के टोल वसूली आप कर नहीं सकते, तो वो तो इंप्लीमेंट हो ही चुका है। काफी सारे हमारे जो दहिसर का भी एंट्री पॉइंट है वहां पे भी छोटी गाड़ियों से टोल लिया नहीं जा रहा है। अब इसको सरकार का इंप्लीमेंटेशन कह लीजिए या मनसे की राज साहब की ताकत कह लीजिए, लेकिन लोगों से टोल लेना बंद तो हुआ इन एंट्री पॉइंट्स पे, ये तो सच बात है। लेकिन जो इसका कॉन्क्रीट निर्णय निकलना है, जो जिन भी मुद्दों पे हम लोग की तरफ से बात की गई थी
उन मुद्दों का फाइनल जो वर्डिक्ट आएगा वो तो इन 15 दिनों के बाद 20 दिनों के बाद ही आपको देखने मिलेगा, जिसमें प्रॉपर इम्प्लीमेंटेशन इन चीजों का ऑफिशियली हो जाएगा। फैंटास्टिक, एब्सोल्युटली फैंटास्टिक। इसमें क्या हमने देखा कि राज साहब ने उस कॉन्फ्रेंस में सब कुछ बोला कि आपको वो एम्बुलेंस होना चाहिए, आपको वो यू नो एक रेस्ट रूम होना चाहिए, ऑल दीज थिंग्स दैट यू हाईलाइटेड वाज टॉक्ड अबाउट, एंड एग्जैक्टली ये चीज तो किसी को मालूम ही नहीं था। ये तो आप लोग हाईलाइट कर रहे थे कि भाई टोल तो ले रहे हो, फैसिलिटीज कहाँ दे रहे हो, रेस्टरूम कहाँ पर है, खाना, मीन ऑल दीज टाइम्स दिस नॉट हैपनिंग। हम लोनावाला जा रहे हो तो हम लोग वो मॉल में जाके, मॉल किसी और के था, सरकार को तो था नहीं। तो ऑल दीज थिंग्स जो 1, 2, 3, 4 आपने हाईलाइट किया कि ये टोल टैक्स के साथ ये फैसिलिटीज देना सरकार को जरूरी है, अभी टेम्पररी चीज लाके रखना शुरू कर दिया है सरकार ने, टेम्पररी, तो ये जबरदस्त हाईलाइट किया और ये सक्सेस है आपका जो कैंपेन चला आप लोगों का केदार नाइक जी। फिर भी आप एक बार दोहरा देंगे जो फैसिलिटीज लोगों को मिलना चाहिए था, तो इट वॉज फैंटास्टिक बिकॉज लास्ट टाइम यू टोल्ड अबाउट दोस फैसिलिटीज। जी सर, देखिए टोल नाका जब ही खड़ा आप कर रहे हो तो टोल नाके के साथ में जो सुविधा है, जैसे आपको वहां पे एम्बुलेंस का होना बहुत जरूरी है, क्योंकि एक टोल नाके का एक और भी उसमें सर एक एग्रीमेंट में कहा जाती है बात की 60 किलोमीटर के बीच में कोई और टोल नाका नहीं होना चाहिए। तो अगर ये एम्बुलेंस एक टोल नाके पे अगर खड़ी हो जाती है 24 घंटे के लिए, तो उस 60 किलोमीटर के रेंज में कुछ भी अगर घटना होती है तो वो एम्बुलेंस उसको रिस्पॉन्ड कर पाएगी। ये इसका अंतर्भाव पहले से टोल के एग्रीमेंट्स में किया गया था, बस इसका इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो रहा था। दूसरी बात आती है सर रेस्ट रूम्स की, जैसे पर्सनल गाड़ी से ट्रैवल करने वाले लोग हैं, वैसे किसी रेंटेड कार से या कोई शेयरिंग में ट्रैवल करने वाले भी लोग होते हैं, महिलाएं होती है, तो उनके लिए रेस्ट रूम की सुविधा, साफ सुधरे रेस्ट रूम की सुविधा, ये इसका अंतर्भाव भी उन टोल के एग्रीमेंट्स में किया गया था, उसका भी इम्प्लीमेंटेशन प्रॉपरली किया नहीं जाता था। तो वो भी पिछले बार के टोल आंदोलन में भी हमने वो बात कही थी, तब भी ये सब शुरू हो गया था, लेकिन अब इसको कॉन्क्रीट तरीके से वापस गवर्नमेंट के चार्टर में इसको लाया जाएगा कि क्लीन वॉशरूम्स भी वहां पे अवेलेबल कर दिए जाएंगे। और हमारे राज साहब के तरफ से, मतलब हमारी पार्टी की तरफ से, इन सारे टोल नाकों पे 10-10 टॉयलेट बूथ भी वहां पे लगने वाले, जो परमानेंट स्ट्रक्चर के ना होंगे, जो जो अलग तरीके के होते हैं, लेकिन उसमें भी क्लीनलीनेस के साथ लोगों को वॉशरूम की सुविधा वहां पे उपलब्ध करा के दी जाएगी। तो सर इसमें जनता की भलाई के लिए हमारा पार्टी का आंदोलन तो है ही, उसके अलावा हम लोग हमारे खुद के खर्चे से जनता के भलाई के लिए भी वहां पे हम लोग काम करने जा रहे हैं, और इसका पूरा इम्प्लीमेंटेशन आपको कुछ ही दिनों में देखने मिलेगा। लेकिन केदार नाइक जी, ये तो राज साहब का बहुत पहले से, राज ठाकरे जी का, मैं अपने दर्शकों को याद दिला दूं, राज ठाकरे जी का शुरू से ये एक बहुत बड़ा मुद्दा रहा है। उन्होंने शुरू से आज तक ये कहा है कि हम लोग महिलाओं के लिए क्लीन टॉयलेट्स क्यों प्रोवाइड नहीं करते हैं, महिलाओं को हम भूल कैसे जाते हैं, मतलब लेडीज नीड अ प्रॉपर एनवायरनमेंट, व्हाई कांट वी डू दैट। तो आई होप दैट इज बीइंग डिस्कस्ड नाउ। केतन नाइक साहब, अभी उस पर डिस्कशन हो रहा है क्या? जी सर, मैं आपको बता दूं कि हमारी पार्टी की एक सीनियर नेता है जिनका नाम है शालिनीताई ठाकरे, आप तो उनको जानते ही है। जी, जी, जानते उनकी है। तरफ से भी कुछ सालों पहले ऐसे टॉयलेट बूथ का वितरण का प्रोग्राम हाथ में लिया गया था, और मुंबई के बहुत सारे झुग्गी झोपड़ियां जहाँ पे टॉयलेट की सुविधाएं उतनी होती नहीं है, वहां पे हमारी तरफ से वो बायो टॉयलेट्स वहां पे लगाए गए थे, जिसमें महिलाओं को सुविधा उपलब्ध करने का हमारा हेतु था। तो ये मुद्दा तो पार्टी की तरफ से हमेशा से लिया जाता है, लिया गया है, लेकिन सर इन मुद्दों को अच्छे तरीके से और बड़े पैमाने पे करने के लिए आपके हाथ में कुछ सत्ता होना बहुत जरूरी होता है, जैसे फिर वो महानगर पालिका की सत्ता क्यों ना हो या स्टेट की सत्ता क्यों ना हो, जब ये पूरी यंत्रणा आपके हाथ में होती है, ये पूरी सिस्टम आपके हाथ में होती है, तब आप ऐसे अच्छे मुद्दों को और अच्छे तरीके से इम्प्लीमेंट कर सकते हो। और इसी की प्रतीक्षा में अभी हमारी पार्टी और हमारा सारा कैडर है कि जनता बदलाव करेगी और फिर ये सारे बदलाव पे हमें काम करने मिलेगा। फैंटास्टिक, एब्सोल्युटली फैंटास्टिक। केतन नाइक जी, रत्नागिरी और इस तरफ में आज देखने को मिला कि आपका जो एजिटेशन है कि ढंग से कुछ हो नहीं रहा है, उस मुंबई गोवा हाईवे पे जो फ्लाईओवर्स बन रहे थे शायद उसमें क्रैक्स आने लगे और यू नो मोस्ट ऑफ देम वर डिस्टर्ब, तो राज साहब ने शायद स्ट्रक्चरल ऑडिट ऑफ ऑल फ्लाईओवर्स के बाद कर दिया है। यू राज साहब, मनसे के हर नेता इसको बहुत सीरियसली ले रहे हैं कि एक तो मुंबई गोवा हाईवे पे रोड में खड्डे हैं और जो फ्लाईओवर बन रहे हैं वो भी खराब है, उसका भी कुछ क्वालिटी नहीं हो रहा है, तो यू हैव डिमांडेड अ स्ट्रक्चरल ऑडिट ऑफ ऑल फ्लाईओवर्स। केतन नाइक जी, सर बहुत बड़ी दुर्घटना घटी है, चिपळूण हाईवे जो, मतलब ये मुंबई गोवा हाईवे पे जो चिपळूण करके जो एरिया आता है वहां पे जिस ब्रिज का काम चल रहा था
उस ब्रिज के काम चलते वक्त अभी ऊपर का जो उसका दो स्लैब्स वो पूरी तरह कोलैप्स हो चुका है, मतलब सिर्फ क्रैक की बात नहीं रही तो पूरा ब्रिज का पार्ट कोलैप्स हुआ है और उसमें कुछ गाड़ियों का नुकसान हुआ है, कुछ को क्षति भी पहुंची है। तो ये सारी बातें ही हमारी तरफ से इतने समय से कही जा रही थी, हम लोग ये सारे मुद्दे को ही सामने ला रहे थे। हमारे मंत्री साहब उसमें कह रहे थे कि हम सब कर देंगे, एक लाइन चालू कर देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। और उसके अलावा मतलब उसके आगे बढ़ के यहाँ पे ऐसी क्षतियां भी हो रही है। तो इन्हीं मुद्दों के ऊपर सर मुझे लगता है कल पार्टी की एक बहुत बड़ी मीटिंग भी है मुंबई में, और उसमें कोंकण के पदाधिकारियों को भी बुलाया गया है, मुंबई के पदाधिकारी भी उसमें शामिल होने वाले, और हमें प्रतीक्षा है कि राज्यसभा में क्या आदेश देंगे, जो भी आदेश आएगा उसका इम्प्लीमेंटेशन बहुत तगड़े तरीके से हमारी तरफ से होगा। और दूसरी चीज है, इस मुद्दे से जरा थोड़ा सा आगे जाते हैं, जो ऑन कॉन्ट्रैक्ट लेबर है वो तो अब ज्यादा बढ़ गई है केतन नायक साहब, आई नो दैट्स अ सब्जेक्ट वेरी क्लोज टू योर हार्ट, जैसे बीएसटी में ऑन कॉन्ट्रैक्ट ज्यादा लोगों को अपॉइंट किया जा रहा है, बाकी हर जगह पर भी कॉन्ट्रेक्चुअल लेबर बहुत ज्यादा अपॉइंट हो रही है। आज तो शरद पवार जी ने भी कह दिया कि ये हो क्या रहा है, हर जगह पे आप कॉन्ट्रैक्ट लेबर अपॉइंट कर रहे हैं, यहाँ तक के पुलिस में भी कॉन्ट्रैक्ट लेबर अपॉइंट कर रहे हैं, ये क्या हो रहा है केतन नायक साहब, क्या कर रहे हैं लोग? सर इसमें से कुछ कुछ मतलब जो निर्णय थे वो तो सर वो महाविकास आघाड़ी की जब सरकार थी उस समय लिए गए थे, और मुझे लगता है उन्हीं को आगे लेके जाने का काम अभी की गवर्नमेंट कर रही है। अभी कॉन्ट्रैक्ट वाली बात से मुझे याद आ गया सर, आपको मैं अपडेट करा दूं कि बीएसटी के कुछ दिनों पहले हम लोग जनरल मैनेजर के पास, उन्होंने हमें मिलने का मौका नहीं दिया, तो हम गए थे वहां पे और हमने वहां पे उनके कैबिन के बाहर नीचे बैठ के धरना दे दिया, फिर वो हमें कुछ समय के लिए मिले और फिर उन्होंने हमें आश्वासन दिया कि जो लोग वापस एक कुछ सर बीएसटी में कुछ कैजुअल वर्कर्स है जिनको जिनके जो पूर्वज मतलब जिनके जो बाप दादा जो उनके थे वो बीएसटी को 60 साल की सर्विस दे चुके हैं, उनके बच्चों को यहाँ पे कैजुअल लेबर के दर्जे में काम कराया जा रहा है, उनको भी आज तक बीएसटी ने परमानेंट नहीं कराया। तो इस मुद्दे को लेके उन्होंने बीएसटी प्रशासन को 15 तारीख से अनशन पे बैठने का पत्र दिया था, उन्होंने कहा था कि हम लोग 15 तारीख से अनशन पे बैठेंगे, हमारी मांगे सुन लो। तो बीएसटी वो सुनने के लिए तैयार नहीं थी, हमारे जाने के बाद में उन्होंने उनकी मांगे सुनी, चर्चा हुई, लेकिन चर्चा से कुछ भी निष्पन्न नहीं हुआ, और आज सुबह से सर वो सारे लोग आजाद मैदान में अनशन के लिए बैठ चुके हैं। हमारी पार्टी की जो पूरी टीम है वो वहां पे जाके उनको आज मिलके भी आई है, लेकिन अभी देखते हैं सर इसमें आगे कैसे चलेगा। लेकिन बीएसटी की हालत दिन ब दिन और ज्यादा खराब होते जा रही है सर, बीएसटी के बसेस के पीछे भी अब मुंबई कर जनता लटक के, मतलब जैसे लोकल ट्रेन में लटक के प्रवास किया जाता था उसी तरह से सफर अभी बीएसटी के साथ में भी होने लगा है। मतलब लोगों की डिमांड है कि हमें बीएसटी की संख्या बढ़ाओ, ज्यादा से ज्यादा बसेस लाओ, लेकिन बीएसटी उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए पूरी तरह असक्षम रही है, और बीएमसी के ऊपर स्टेट गवर्नमेंट के ऊपर उंगली दिखा के वो अपने काम से दूर हट रही है। आदित्य ठाकरे जी वही हाईलाइट कर रहे थे बार बार, ये रोड का समस्या है, डबल ट्रैक टोल्स आप ले रहे हो, रोड आप आरटीओ में हम लोग टैक्स भर रहे हैं फिर टोल क्यों लेते हो, आदित्य ठाकरे टॉक्ड अबाउट इट। आदित्य ठाकरे फिर आगे जाके जो एनवायरमेंट आपके इश्यू है उस चीज से भी बोलने लगे कि आई एम टोटली अपोज टू जिस प्रकार से मेट्रो कार शेड का डबल खर्चा यानी करीबन हजारों करोड़ एक्सेस खर्चा हो रहा है, जब मेरे प्लान के हिसाब से आप उसको दोनों को मिला के सरकार का हजारों करोड़ बचा सकते हैं। फिर 6000 करोड़ जो रोड स्कैम के बारे में बोले कि एक्सेस पेमेंट कॉन्ट्रैक्टर सब मिलके एक सिंडिकेट बना के लूटपाट चल रहे हैं, मुख्यमंत्री इसमें टोटली इन्वॉल्व है, करप्ट है, तो हाउ डू यू सी दिस? आदित्य ठाकरे बार बार इस चीज को हाईलाइट करना कि सरकार इज नॉट राइट, रोड खराब है, रोड में टोटल करप्शन हो रहा है, फिर एनवायरमेंट इश्यू, तो इस चीज को इज इट पॉलिटिकल प्लॉय, कैसे देखते हो केतन नायक जी इसको? सर ये बिल्कुल पॉलिटिकली मोटिवेटेड बातें इनकी तरफ से की जा रही है। इनके हाथ में मुंबई महानगर पालिका की सत्ता पिछले 30-35 सालों से है, जो ये अगर सिंडिकेट हो रहा है, अगर कॉन्ट्रैक्टर इतनी हिम्मत कर रहे हैं कि वो सिंडिकेट करके बीएमसी का जो हमारे टैक्स पेयर की मनी जो होती है उसको अगर लूटने का काम कर रहे, तो जब इनके पास सत्ता थी मुंबई महानगर पालिका की, इनके पास सत्ता थी स्टेट गवर्नमेंट की, इन सारे कॉन्ट्रैक्टर्स को लाइन पे क्यों नहीं खड़ा किया इन्होंने? तो जिन लोगों ने इन कॉन्ट्रैक्टर्स को इतने यहां तक आने की हिम्मत दी उन्हीं की तरफ से अब ऐसे स्टेटमेंट आना कंप्लीटली पॉलिटिकली मोटिवेटेड है। इनके तरफ से सर इन घोटालों का जो जिक्र किया जा रहा है, कभी अगर इनके कालावधि, इनके सत्ताकाल के कालावधि के अगर आंकड़े सामने आए, जिसकी कैग की मेरे ख्याल से इंक्वायरी भी होने जा रही है, तो वो आंकड़े जब सामने आएंगे तो ये क्या बोलेंगे सर? इनके पास बोलने के लिए कुछ बचेगा भी कि नहीं? क्योंकि यहां पर एक चीज मैं आपसे पूछना चाहता हूं, वो तो ठीक है आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है, वो तो आप कि भाई 30 साल से आप सत्ता में रहे आपने क्या किया, सिंपल बात है, और ये सारे के सारे जो भी मुद्दे हैं ये तो पुराने मुद्दे हैं ना, कोई नया मुद्दा थोड़ी है,
देयर इज नथिंग न्यू हियर. यहाँ पे एक छोटी सी चीज़ है, मुझे जरा शक पैदा हो रहा है, केदार नायक साहब इस पर ज़रा गौर फरमाइए, क्योंकि ये उड़ती हुई बात सुनाई दी है. मैं आपको फिर बोल रहा हूँ, कोई ऑफिशियल सोर्स से या कहीं से ये नहीं आई है, लेकिन फिर भी मैं आपसे पूछ रहा हूँ, क्योंकि आप BST में इन्वॉल्व हैं, BST यूनियंस वगैरह में इन्वॉल्व हैं. अब ये खबर आ रही है कि BEST का जो ट्रांसपोर्ट विंग है, जो बसेस है, अब शायद वो BEST के हाथ से ही निकाल दिया जाएगा, उसका एक और स्पेशल पर्पस व्हीकल बनाया जाएगा, एंड इट विल बी टोटली आउटसोर्स्ड. वो बिल्कुल आउटसोर्स्ड होगा और उसमें जो BEST मैनेजमेंट है उनका कोई हस्तक्षेप नहीं होगा. क्या ये बात सही है सर? इस बात की पुष्टि तो मैं कर नहीं पाऊंगा, मेरे पास कोई भी ऐसी जानकारी नहीं है, लेकिन अगर BEST प्रशासन के हाथ से ये पूरी निकाल के अगर किसी समझो TCS जैसी कंपनी को दे दो या कोई और टेक कंपनी को आप अगर दे दोगे, तो BEST का अभी का जो स्टाफ है, जो इतनी बड़ी मात्रा में स्टाफ है, उसकी सैलरी कौन करने वाला है और उन्हें काम कौन सा मिलने वाला है? सर, एवरीबॉडी विल गेट VRS, उन सबको VRS देने का प्लान है. आप जाइए सर, इनके पास ग्रेजुएटी देने के पैसे नहीं है. दुरुस्त बात, दुरुस्त बात है, लेकिन प्लान ये चल रही है कि BEST को वाइंड अप कर दिया जाए, सुनने में ये आया है. कॉस्ट कटिंग मेजर्स को लेकर के अगर ऐसी कोई भी चीज होने जाने वाली अगर होगी, तो इसका विरोध सारे यूनियंस और सारे मुंबईकर करेंगे, क्योंकि BEST का नाता सिर्फ मतलब कमर्शियल नाता नहीं है. BEST का मुंबई के साथ में जो नाता है बहुत गहरा है, बहुत पुराना है, बहुत अटूट नाता है. ऐसे में अगर इस BEST का पूरी मैनेजमेंट को अगर आप शिफ्ट करने वाले रहोगे, तो उसके बहुत गंभीर परिणाम मुंबईकरों के यातायात पे, उनके जीवन पद्धति पे होने वाले. तो इस निर्णय को मुझे लगता नहीं इतने आसानी से लिया जाएगा, और अगर ऐसी कोई भी बात होने जा रही होगी तो हम उसकी और जानकारी लेके सम्मान्य राज साहब के सामने पूरे मसले को हम उनके सामने जरूर रखेंगे. केदार नायक जी, एक और चीज़ है, पिछली बार काफ़ी दिन हो गए आपने ये कहा था, जिस दिन, बाय द वे मैं आपको वो तारीख भी आपको याद होगी, प्रदीप जी शायद आपको याद हो, बिल्कुल, जिस दिन वो डबल डेकर बस आखिरी सफर जिसने किया, हमारी जो लाल डबल डेकर बस जो थी वेस्ट की, तब आपने कहा था कि भाई इनको तो आपने रिटायर कर दिया, इनकी जगह पर आप और बसेस नहीं लेकर के आए हैं. तो अब क्या वो नई बसेस आ गई हैं या वो अभी भी इन ट्रांजिट हैं जहां से आने वाली? सर, हमारे आंदोलन के बाद मुझे लगता है 2 हफ्ते के अंदर BEST ने जो वो आणिक डेपो जहां पे कुछ बसेस खड़ी थी, उन बसेस, ये जो हम स्क्रीन पे भी दिखा रहे हैं, ये बसेस कार्यान्वित हो गई. इन बसेस की ऑर्डर उनको शायद मिल गई है, और मुझे परसों के दिन ही जानकारी आई कि इन बसों को बाहर निकाल दिया उन्होंने. लेकिन ये जिस कॉन्ट्रैक्टर की बसेस वहां पे थी, उसी कॉन्ट्रैक्टर को और भी कुछ बसेस प्रोवाइड करनी है, और उसकी सब्सिडी BEST को रिलीज करनी है उसको, क्योंकि इन सारे बसों पे सर सेंट्रल गवर्नमेंट से, स्टेट गवर्नमेंट से कुछ सब्सिडी मिलती है. तो जब तक वो सब्सिडी रिलीज नहीं होती, तब तक वो नई ऑर्डर की बसें ला नहीं पाता है. ये उसका भी टेक्निकल मुद्दा है, ये मुझे अभी रिसेंटली पता चला. तो ये सब्सिडी जब BEST रिलीज करेगी, तभी इन बसेस को कार्यान्वित किया जा सकेगा, जो और कुछ संख्या पेंडिंग उन्होंने जो डिलीवरी करनी बाकी है. तो मुझे लगता है सर, हमारी आने वाले फ्राइडे में BEST के जनरल मैनेजर के साथ में बैठक है, तब हम इन सारे मुद्दों को उनके सामने रखेंगे, और कैसे इन ये सारी बसेस जल्दी से जल्दी आए. लेकिन आपसे ये बात करना चाहता हूँ, BEST वॉज वन ऑफ द मोस्ट एफिशिएंटली रन ऑर्गेनाइजेशन 30 years ago. जी, 30 साल पहले, 27 साल पहले, 28 साल पहले, 25 साल पहले भी BEST की एग्जाम्पल दी जाती थी दिल्ली में, लखनऊ में, हैदराबाद में, बेंगलोर में, चेन्नई में, कैलकटा में, कि देखो बॉम्बे की BEST कैसे चलती है. उस वक्त बॉम्बे था, अब मुंबई हो गया, कि किस प्रकार चलती है ज़रा देखा जाए. सर, मैं आपसे ही जानना चाहता हूँ, अगर ये सब आप ही को करना पड़ रहा है, आप ही को उनको रिमाइंड करना पड़ रहा है कि यार तुमने बसेस बंद कर दी हैं, नई बसेस आई नहीं है, लोग क्या करेंगे, इस फलां फलां रूट के ऊपर लोगों के पास बसेस नहीं है, लोग, ये जो आपने इमेज दी ना कि लोग जो हैं BEST की बसेस पे लटक कर जा रहे हैं, ये इमेज दिल्ली की है. दिल्ली की DTC बसेस में ऐसे जाया करते थे, मुंबई में कभी ऐसे नहीं होता था. मैं आपको सुन नहीं पा रहा हूँ. अभी आपको आवाज आ रही है सर? अभी आ रही है सर. ये जो इमेज आपने बताई ना कि BEST बस में लोग लटक के जा रहे हैं, जी, ये इमेज दिल्ली की है, ये तस्वीर दिल्ली की है, मुंबई में कभी ऐसे नहीं होता था.
तो जिस मैनेजमेंट को इसकी भी परवाह नहीं है तो ये लोग कर क्या रहे हैं, तनख्वाह किस चीज की लेते हैं ये लोग? केतन नाइक जी, सर मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप कभी कुलाबा का जो बेस्ट भवन है वहां पे जाइए। वैसे तो हेरिटेज जगह लगती है, बहुत पुरानी जगह लगती है, लेकिन सर वहां जाने के बाद वहां का जो वातावरण होता है, इन सारे सवालों के जवाब उसी में मिल जाते हैं। कोई भी अधिकारी एनर्जी के साथ में वहां काम नहीं कर रहा होता है, कोई भी फाइल लेके इधर उधर वो लोग चलते रहते हैं। उनका क्या काम है, उनका अपने अपनी जिम्मेदारी क्या है, ये भी उनको पता नहीं होती है। अपनी अपनी जिम्मेदारी सिर्फ इसके उसके ऊपर पास ऑन करने का उनका काम होता है। तो जब इस तरह से मैनेजमेंट काम करता है तब तो सर हाल यही होना है। अब बीएसटी की जो गरिमा है, जो इतने सालों का उसका एक जो एक रुतबा है, उसको कम करने की वजह अगर कुछ है तो वो ये इन अधिकारियों में ही है। अब सर जैसा नेता आता है वैसे कार्यकर्ता होता है, ऐसा कहते हैं ना हम, तो जैसा इनका लीडर बन पड़ा है वैसे ही लोग नीचे काम कर रहे हैं। सर मुझे लगता है पिछले कुछ समय में बेस के जितने भी जनरल मैनेजर्स आए, मेरा तो आरोप है सर उन जनरल मैनेजर्स की तरफ से बीएसटी को सौतेली ट्रीटमेंट दी गई। उन्होंने कभी इस बीएसटी को अपना प्रोडक्ट समझा ही नहीं, इसको बढ़ाना चाहिए ऐसा कुछ काम उन्होंने किया ही नहीं। इसी का नतीजा और इसी का भुगतान इन सारी तस्वीरों में दिखाई दे रहा है। प्रदीप जी, केतन जी, पानी एक बहुत बड़ा आंदोलन था आपका पूरे मराठवाड़ा, उस चीज आप लोग ने हाईलाइट किया, राज साहब ने भी उठाया कि पानी, किसान डेथ, जो फार्मर सुइसाइड। अभी मराठवाड़ा में अभी बारिश सीजन इज नियरली ओवर, आई मीन इट्स गॉन, द रिट्रीटिंग रेन्स आर फिनिश्ड, बारिश तो है ही नहीं अभी जी। तो ये प्रॉब्लम सॉल्यूशन कहां से मिलेगा? बिकॉज प्रधानमंत्री गए बार में हम लोग चर्चा किया, हर घर नल से जल, हर घर जल, जल जीवन मिशन, जल युक्त शिविर, ये सब होने के बावजूद भी जैसे राज साहब ने हाईलाइट कर दिया कि हमने मराठवाड़ा और ऐसे एरियाज में पानी आज के तारीख में हर घर छोड़ो हर गांव में पानी पहुंचा नहीं पा रहा है। नो वेयर डू द सॉल्यूशन लाई? बिकॉज बारिश द मौसम तो चला गया ना, व्हाट अभी यू गॉट टिल मे नेक्स्ट और जून व्हेन द रेन फॉल्स, आपके सामने बहुत बड़ा चैलेंज है सरकार के सामने। आप इस चीज को कैसे हाईलाइट करके इसको सॉल्यूशन निकालेंगे? बिकॉज ये आपका कोर इश्यू है, वन ऑफ द कोर इश्यूज। सर इस मुद्दे पे बहुत ही सीरियस काम पार्टी की तरफ से चल रहा है। मैं अभी उन चीजों को यहाँ पे कोट नहीं कर पाऊंगा, लेकिन आप देखेंगे कि संभाजी नगर में इस पानी के प्रश्न को लेके एक बहुत बड़ी चीज होने जा रही है। आपको पता होगा बीच में ही वहां पे संभाजी नगर में एक मंत्रिमंडल की बैठक हुई थी और उसमें बहुत सारे मेरे ख्याल से 40,000 करोड़ तक की योजनाओं का वहां पे अनाउंसमेंट किया गया कि ये चीजें मिलने वाली है। तो कुछ समय उस चीज को भी सर दिया जाना जरूरी है कि क्या उसमें मिल रहा है, वो भी देखना जरूरी होगा। लेकिन उसका सर दूसरा एंगल आपको दिखेगा लोकसभा चुनाव में भी, क्योंकि वहां के जो खासदार अभी चुन के आए हैं, वहां पे के जो एमपी है उनकी तरफ से भी दिल्ली में कोई ठोस कदम इस चीज को लेके उठाए नहीं गए। जैसे मैं आपको बता दूं कि वहां पे जो कुछ प्रश्न पानी से रिलेटेड है, उन कुछ चीजों के अप्रूवल्स और मंजूरियां दिल्ली सरकार से भी आना जरूरी है। तो जब तक वो समन्वय ठीक से बैठेगा नहीं तब तक वो चीजें हो नहीं पा रही है। हालांकि दोनों जगह पे सेम लोगों की गवर्नमेंट होके भी ये प्रश्न को अब तक प्रलंबित रखा जाना सबसे बड़ी गलत बात है। लेकिन सर इलेक्शन के बाद इनको पता चल जाएगा कि ये खासदार साहब वहां पे जो बैठे हैं अभी, मेरे ख्याल से इम्तियाज जलील साहब वहां पे बैठे हैं, उनको भी जनता उनका रास्ता दिखा देगी और ये जो सारी सत्ताधारी पार्टियां जो महाराष्ट्र में रूल कर रही है वो भी इस प्रश्न को एड्रेस करने में जो फेल हुए उसका भी जवाब जनता वहां की उस वहां देने वाली है। लेकिन ये बताएं केतन नायक जी, और ये इसके ऊपर हमारी पहले भी चर्चा हो चुकी है, केतन नायक साहब के साथ नहीं हुई, एमएनएस के एक दो और प्रवक्ता थे उनके साथ हुई, और सबसे पहले ये चर्चा जो हुई थी राज ठाकरे जी के साथ हुई थी बहुत साल पहले, कि जो इसराइल का ड्रिप एंड ड्रॉप मेथड जो है वो अगर सॉल्यूशन अप्लाई किया जाए स्पेशली मराठवाड़ा में, तो ये पूरी जो मतलब जो ड्राई जो टोटली जो हमारे पूरे अंडरग्राउंड रिजर्वर्स हैं, सारे एक्वीफायर्स हैं जो सारे के सारे ड्राई हो गए हैं, एक बार फिर रिचार्ज हो सकते हैं, द होल प्लेस कैन बिकम रियली ब्यूटीफुल अगेन। क्या उस पर कोई काम हो रहा है? मतलब ये जो 40,000 करोड़ हैं किस चीज के लिए है, कुछ मालूम पड़ा है क्या? What is this 40,000 crores for? सर अब ये इरिगेशन को लेके सारी योजनाएं है, जैसे जलयुक्त शिवार का उल्लेख सर करते हैं, वो भी उसी के दौरान उसी के अंदर आने वाली एक योजना है जहाँ पे जो आपके मतलब आपकी जो जमीन होती है वहां पे कट मारे जाते हैं और उन कटों में पानी भरना उसका हेतु होता है कि वहां पे पानी अंदर थोड़ा सा ड्रिप हो और वहां पे जमीन की वो सारी फर्टिलिटी और सारी पानी का जो उसका सोर्स होता है वो बढ़े। तो इन सारी योजनाओं का इम्प्लीमेंटेशन होना जरूरी होता है सर, योजना तो अनाउंस हो ही जाती है
पूरे दुनिया में इसराइल जैसे देशों में भी करने करके दिखाई हुई चीज है, तो ये कोई इम्पॉसिबल चीज तो है नहीं। लेकिन इसका इम्प्लीमेंटेशन जब तक सरकार की तरफ से सीरियसली नहीं किया जाएगा तब तक इस चीज का सॉल्यूशन नहीं मिलने वाला। एंड मोस्ट इम्पोर्टेंट सर, प्रदीप जी, मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग इज दैट राज ठाकरे साहब हैड सेड दैट डोंट डिस्ट्रॉय द क्रॉप साइकिल ऑफ मराठवाड़ा। मराठवाड़ा के जो पारंपरिक क्रॉप्स हैं आप उसी के ऊपर कॉन्सेंट्रेट कीजिए, लोगों को फोर्स मत कीजिए कि गन्ना उगाएं। जी कुछ बोल रहे थे आप, प्लीज। सर हमारी ब्लूप्रिंट में इन सारी चीजों का अंतर्भाव किया गया है, क्रॉप्स कैसे होने चाहिए, उसका साइकिल कैसे होने चाहिए, कौन सी लैंड किस चीज के लिए योग्य है, कौन सी लैंड रेगिस्तान बनने के कगार पे खड़ी है, इन सारी चीजों का उल्लेख सर उसमें किया गया है। राज साहब ने बहुत सारे अपने सभाओं में अपने इंटरव्यूज में भी इन बातों पे उंगली रखी है, लेकिन सर सरकार जब सुनने के लिए तैयार ना हो, वो कहते हैं ना सर कि जो सोया है सोने का नाटक कर रहा है उसको जगाना मुश्किल होता है। सोया है उसको एक बार जगा देंगे, लेकिन जो नाटक कर रहा है उसको कैसे जगाए? तो ये वाली बात सर सरकार के साथ में हो रही है, लेकिन उसको जगाने का कुछ फॉर्मूला हमारी तरफ से ढूंढा जा रहा है सर, बहुत जल्दी उसमें भी आपको दिख जाएगा। हो सकता है शायद जगाने की जरूरत ना पड़े, हो सकता है सारे वोट आप ही को पड़ जाए तो किसी को जगाने की जरूरत ना पड़े, सोए रहे तो ज्यादा अच्छा है। जी प्रदीप जी कुछ बोल रहे थे। दादा भुसे आए थे राज साहब से मिलने के लिए, दादा भुसे जी, और दो दिन पहले दादा भुसे पे आरोप लगा रहे थे कि ड्रग पेडलर ललित पाटिल को सपोर्ट किया है, ड्रग पेडलर जो सबसे बड़ा कैच हाल ही में कुछ दिनों में इनसे ये इस साल का सबसे बड़ा कैच मुंबई पुलिस ने किया था, ड्रग करीबन 300 करोड़ का ड्रग नासिक से पकड़ा था, ललित पाटिल जो उस हॉस्पिटल में ससून हॉस्पिटल में था पुणे, तो ये पूरा एक एपिसोड चला और दादा भुसे पे आरोप था कि दादा भुसे इज सपोर्टिंग, संजय राउत जी ने आरोप लगाया, सुषमा अंधेरी जी ने आरोप लगाया, आई थिंक विनेटीवार ने नाना पटोले जी बोले कि मैं और बड़ा चीज लेके उजागर करूंगा। तो वही दादा भुसे जी आए राज साहब से मिले, तो ये कैसे देखते हो, बचने के लिए आया था कि यू नो जो आरोप एक से एक लग रहा था पूरे उनपे, हाउ डू यू सी दिस एंटायर थिंग? सर मैंने अभी अभी आपसे कहा जैसा नेता वैसा कार्यकर्ता, ये जिनकी तरफ से आरोप हो रहे हैं ना सर, उनके नेता भी तो बीएमसी को लेके ऐसी इसी प्रकार के आरोप करते हैं जिसका कोई बेस नहीं होता, कोई प्रूफ नहीं होता, जो ये पहले खुद कर चुके होते उसी के आरोप अभी इनके लोग कर रहे हैं। तो मुझे तो सर इतना पता है कि राज साहब ने तो उस दिन जो इंटरव्यू चल रहा था उसमें राज साहब ने कहा कि दादा भुसे एक सज्जन व्यक्ति है, बहुत सालों से वो उनको जानते हैं, बहुत ही एकदम मतलब ग्राउंड से बने हुए कार्यकर्ता है, वो आज मंत्री पद पे जाके बैठे, तो मुझे बहुत ज्यादा दादा भुसे जी के बारे में जानकारी तो नहीं है। लेकिन सर इन आरोपों को मैं तो राजनीति के तौर पे देख रहा हूँ, जैसे अभी ये इवेंट जी केतन नायक साहब एंड इन एनी इवेंट दे हैव नॉट कम आउट विद एनी प्रूफ, दे हैव नॉट कम आउट विद एनीथिंग। एब्सोल्युटली सर, सिर्फ मीडिया में आके आरोप करेंगे उसको क्या क्या है, मतलब ये कोई मतलब नहीं, वेरी फ्रैंकली स्पीकिंग ये कोई मतलब नहीं। इन एनी इवेंट केतन नायक जी थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस, ऑलवेज अ प्लेजर टॉकिंग टू यू, और जिस प्रकार आप बेस्ट को लेकर के, बीएसटी को लेकर के, टोल टैक्स को लेकर के जिस प्रकार आप सब लोग अग्रसर हैं और आज की तारीख में सरकार से भी बात कर रहे हैं, आप सबको साधुवाद, बहुत ज़बरदस्त काम कर रहे हैं, वी वेरी वेरी इंप्रेस्ड, आई होप यू कंटिन्यू, आई रियली एंड ट्रूली होप यू कंटिन्यू बिकॉज आई थिंक महाराष्ट्र नीड्स यू, वेरी फ्रैंकली। धन्यवाद सर। केतन नायक जी आपको नवरात्रि की एक बार बहुत बहुत शुभकामनाएं, जय माता, बहुत शुभकामनाएं, जय माता दी, धन्यवाद। That was nice. I mean, I like these chaps. They have a lot of spirit about them, and they are young, they are energetic, they are hardworking, and they follow Raj Thackeray ji absolutely. Yes. And they know what he said, what he has not said, what he indicates, unka sochna kya hai, everything. And right now with us for the first time from the Eknath Shinde Sena, the actual Shiv Sena, let's be very clear, officially that is the Shiv Sena, is Mr. Arun Samant. Sabse pehli baar. Arun Samant ji, namaskar. नमस्कार सर। नमस्कार नमस्कार नमस्कार, जय भवानी जय शिवाजी, वंदे मातरम, जय भवानी जय महाराष्ट्र, जय हिंद जय महाराष्ट्र सर, जय हिंद जय महाराष्ट्र, आपको नवरात्र की बहुत बहुत शुभकामनाएं। धन्यवाद आप सभी को, आप पूरे चैनल को और पूरे हिंदुस्तान को, पूरे भारत को, हमारी ओर से मुख्य शिवसेना जो है हमारी उसकी ओर से मुख्यमंत्री एकनाथ राव शिंदे जी की ओर से नवरात्रों की हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं। जय माता दी जय माता दी। अरुण सामंत साहब ये पहला मुख्यमंत्री देखा है, और मेरे को 40 साल हो गए जर्नलिज्म में, पहला मुख्यमंत्री देखा है जो 18-18 20-20 घंटे काम करता है। अरे सोते कब है यार, सोते भी है कि नहीं वो तो बता दो।
एकनाथ शिंदे जी कभी सोते नहीं क्या? सोते हैं, वो खुद भी नहीं सोते हैं और कार्यकर्ताओं को और पदाधिकारियों को भी सोने नहीं देते। शाबाश, तो इसलिए आप बड़े थके हुए लग रहे हैं क्या? बिल्कुल सही, अभी बीच में ही मैं रास्ते में रुका हूँ और ये इंटरव्यू दे रहा हूँ। क्या बात है साहब, थैंक यू सो मच। कहाँ हैं आप एग्जैक्टली, लोकेशन बताएं अपनी, किस जगह पर हैं? अभी मैं वर्ली सीलिंग पर, सीलिंग क्रॉस करके बाजू में रुका हूँ एक जगह पे। अरे थैंक यू सो मच, वहां से ही आपका शो शुरू कर रहा हूँ। थैंक यू वेरी मच सर, थैंक यू वेरी मच। अच्छा ये बताएं सर, एकनाथ शिंदे जी की वजह से जो मराठा आरक्षण का जो आंदोलन था वो हटा दिया गया, उन्होंने फिर कमिटमेंट दी कि भाई देखिए इस बार जो कुछ होगा परमानेंट होगा, कुछ इफ एंड बट नहीं होगा, तो वो क्या चल रहा है उधर, उसके बारे में जरा बताएं लोगों से, क्योंकि लोगों के जहन में सवाल है कि यह असल में होगा कि नहीं होगा, प्लीज। देखिए इसके पहले भी कई मुख्यमंत्रियों ने, कई नेताओं ने मराठा नीति को, आरक्षण के बारे में कोशिश की, लेकिन किसी ना किसी मुद्दे के ऊपर वो आरक्षण राज्य सरकार की ओर से उस वक्त के या फिर हाईकोर्ट सुप्रीम कोर्ट की ओर से वो फेल हो गए। इस बार हमारे महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथराव शिंदे जी ने, जब जरांगे पाटिल जी मराठा लोगों का नेतृत्व करने लग गए और उन्होंने इस आंदोलन को अपने हाथ में लिया, सारा मराठा समाज इस महाराष्ट्र का इकट्ठा हुआ, उस वक्त महाराष्ट्र के इस कार्यशील मुख्यमंत्री ने जाकर वहां पर उनकी भेंट ली और उनसे कहा कि हम, हमारी सरकार जो है यानी भारतीय जनता पार्टी, शिवसेना और अभी राष्ट्रवादी अजित पवार जी, तो ये तीनों मिलकर मराठा समाज को हम परमानेंट कायम स्वरूपी जो टिकेगा, कानून के तौर पर टिकेगा, ऐसा हम आरक्षण देने के लिए कोशिश करेंगे और कर रहे हैं। उसको देखते हुए उन्होंने जो मांगे थी मनोज जरांगे पाटिल जी की, उन्होंने उनकी सारी मांगों के ऊपर अभ्यास किया, एक समिति बिठाई और वो समिति अभी काम कर रही है। जिस प्रकार से आपने देखा कल ही जरांगे पाटिल ने महाराष्ट्र में एक बहुत बड़ा आंदोलन खड़ा किया था और अभी उन्होंने 10 दिन का अल्टीमेटम दिया हुआ है, 10 दिन अभी बाकी है और हमारी सरकार उनकी जो मांगे है वो मांगे पूरी तरह कंप्लीट करने के लिए कोशिश कर रही है। हमारी सरकार ये चाहती कि मराठा नीति को, मराठा समाज को भी आरक्षण का लाभ मिले, क्योंकि मराठा समाज में भी ऐसे कई अनगिनत लोग हैं जिनको, जो आज खेती व्यवसाय कर रहे हैं, जिनको कई जगह पे कुणबी संबोधित किया जाता है, कुछ जगहों पर मराठा संबोधित किया जाता है, तो ये कानून की तौर पर, कानून की कसौटी पर कैसे खड़े उतरे, उसके लिए हमारी सरकार ने उनके पास से 30 दिन का समय लिया था, जरांगे पाटिल जी ने उसको और 10 दिन एक्स्ट्रा दिए, वो हमारे लिए तो अच्छा ही है, हम उसके ऊपर काम करें और बहुत जल्द इसमें से कुछ ना कुछ पॉजिटिव निर्णय यह सरकार लेगी और मराठा समाज को न्याय देने की कोशिश करेगी, यही आज के इस वक्त पे मैं आपके सामने कहूंगा। अरुण सावंत जी, बट डोंट यू थिंक दैट एंटायर पूरे महाराष्ट्र में एक आंदोलन सा चला गया है, बिकॉज यहाँ ओबीसी के नेता छगन भुजबल साहब कुछ बोल रहे हैं कि जरांगे पाटिल जी के पास कहां से इतना पैसे आए, इतने बड़े बड़े रैलीज करने के लिए, यू नो एस्पिरेशन चल रहा है। उधर गोपीचंद पड़ालकर जी बोले कि हमारा ओबीसी को आप एसी एसटी स्टेटस कभी दे रहे हो, वहां पर दूसरा आंदोलन चल रहा है। विदय तिवार बोल रहे कि अभी हमारा ओबीसी का बहुत बड़ा आंदोलन अभी चालू हो जाएगा। तो ये यू नो जिस प्रकार से मराठा हो गया, ओबीसी हो गया, फिर यू नो दलित का कहना है कि ओबीसी के नॉट हमारे रिजर्वेशन से कुछ नहीं देगा, तो क्या पूरा महाराष्ट्र को एक आंदोलन के स्तर पर जो लेके आया है, और फिर नाना पाटोले जी आरोप करना कि जरांगे पाटिल जी स्पॉन्सर्ड बाय एकनाथ शिंदे जी, तो इस चीज को कैसे देखते हो आप, एक पूरे एक आंदोलन, पूरे एवरीबॉडी इज चार्ज्ड अप। अरुण सावंत जी, आपका कहना बिल्कुल सही है, कई नेता अपना अपना नेतृत्व सिद्ध करने के लिए ये कोशिश कर रहे हैं और नाना पटोले जी जो कांग्रेस के मुखिया इस महाराष्ट्र के, वो इस सरकार ने कुछ भी अच्छा काम किया तो तुरंत दौड़ के आते और उसके विरोध में बातें कहते रहते, क्योंकि नाना पटोले और बाकी कुछ नेता, उनको ये लगता है कि जब तक हम कुछ बोलेंगे नहीं तब तक हमारा नेतृत्व सिद्ध नहीं होगा। देखिए जरांगे पाटिल जी ने जो आरक्षण मांगा है और उसके अगेंस्ट में छगन भुजबल जी और कुछ नेताओं ने जो कहा है
कि इन्होंने इतना पैसा कहां से लाया, ये कैसे किया, वो कैसे किया, तो जरांगे पाटिल जी ने उसका विस्तृत रूप में एक्सप्लेनेशन दिया है कि ये जो पैसे है ना मैंने किसी के पास से लिए है ना मैंने अपने अकाउंट में रखे है, यह इस मराठा समाज के हर एक गरीब कार्यकर्ता ने, गरीब पीड़ित व्यक्ति ने जो आरक्षण से पीड़ित है उन्होंने खुद होकर जमा किया और उन्होंने ये सारा खर्चा किया है, उन्होंने पूरा रिकॉर्ड भी बताया और पूरे इस महाराष्ट्र की जनता ने उनकी बात को सच भी माना है। तो नेता जो कर रहे हैं अलग अलग बयान, वो उनको अपनी अपने अपना जो वर्चस्व है वो सिद्ध करने के लिए की करने की वो कोशिश कर रहे हैं कि मैं भी अभी जिंदा हूं, ये दिखाने की हर नेता कोशिश कर रहा है। और जैसे कि आपने बताया कि नाना पाटोले ने जी कहा, पाटोले जी ने कहा कि ये जो आंदोलन है मराठाओं का वो एकनाथ शिंदे जी पुरस्कृत है, एकनाथ जी शिंदे जी का इसमें एक रुपए का भी हाथ नहीं है, ये पूरे मराठा समाज जानता है, जनांगे पाटिल जी ने खुद होकर लाखों की सभा के सामने कहा है कि मेरा और इस सरकार का कोई संबंध नहीं है, ये जो आंदोलन है मैं सिर्फ और सिर्फ मराठाओं के आरक्षण के हक के लिए लड़ रहा हूं, जब तक ये आरक्षण नहीं मिलेगा मैं चुप नहीं बैठूंगा। और उनकी ये मांग गलत नहीं है, अगर वो गरीबों के न्याय के हक के लिए अगर लड़ते हैं, मराठों के न्याय के लिए अगर लड़ते हैं, उसमें गलत क्या है? आप मुझे बताइए, ओबीसी कई जगह पे, और एक बात में बताऊंगा, जैसे कि मराठवाड़ा अगर एरिया आप लेते हो, मराठवाड़ा में उस समय के मुख्यमंत्री ने जिनके पास कुणबी प्रमाण पत्र है उनको आरक्षण वहां पर दिया हुआ है, अलग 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 बाकी जगहों पर अभी कुणबी लोगों को वो फायदा मिला नहीं है। तो जरांगे पाटिल जी ने ये आंदोलन जो छेड़ा है, जो कुणबी है जिनके पास कानूनन डॉक्यूमेंट्स है और जिसको सरकार मानने को तैयार है, कानून मानने को तैयार है, ऐसे लोगों के हक के लिए वो लड़ रहे हैं और उनका हक मराठा समाज के हित में है, ऐसा मैं इस वक्त कहूंगा। लेकिन यहाँ पर एक चीज बताएं सर, कि जहाँ तक मराठा आरक्षण का प्रश्न है, ये बहुत कॉम्प्लिकेटेड मैटर है सर, तो इसमें 40 दिन भी मुझे लग रहा है बहुत कम होंगे, वेरी फ्रेंकली स्पीकिंग, मैं बहुत फ्रेंकली बोल रहा हूँ, क्योंकि देखिए साहब 96 कास्ट हैं, मराठा कास्ट में 96 कास्ट आती हैं, अब उसमें हर एक को आप कैसे सेटिस्फाई करेंगे, क्योंकि कोई ना कोई तो कोर्ट जाएगा, ये बोलेगा भाई हमारे साथ अन्याय हो रहा है, तो उसमें इट विल हैव टू बी डन वेरी वेरी केयरफुली। आई होप दिस गवर्नमेंट इज अवेयर ऑफ दैट एंड आई होप दे हैव मेड प्रोविजंस फॉर दैट, कि आगे चल करके क्या क्या चैलेंजेस आने वाले हैं, लीगल चैलेंजेस, मैं उम्मीद करता हूं कि उसके ऊपर भी काम हो रहा है। सावन जी, उसके ऊपर बिल्कुल काम हो रहा है, सरकार अलग अलग विधिज्ञों का मत ले रही है, सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अनुसार 50% से ज्यादा आरक्षण नहीं दे सकते, तो अभी महाराष्ट्र सरकार और केंद्र सरकार को इसमें ध्यान देकर इसको किस प्रकार से हम बिठा सकते हैं और मराठा समाज को भी आरक्षण दे सकते हैं, मराठा समाज में जो पिछड़े वर्ग है, जो गरीब है, उनको आरक्षण दे सकते हैं, और ओबीसी समाज हो, धनगर समाज हो, अदर कास्ट के हो, उनके भी उनका भी आरक्षण कैसे टिका रहे, किसी को भी कोई क्षति ना पहुंचते हुए, ना क्षति पहुंचाते हुए, किस प्रकार से हम ये आरक्षण दे और सुप्रीम कोर्ट उसको मान्य करे, इसके लिए राज्य सरकार और केंद्र सरकार को काम करना पड़ेगा और दोनों जन इसके ऊपर सलाह मसलत कर रहे हैं और कुछ अच्छा सा निर्णय आने का मैं एक यहाँ पर इच्छा व्यक्त करता हूँ और वो हो जाएगा। यू नो सावंत साहब, संजय राउत जी हाल ही में यानी चालू कर दिया है सोशलिज्म के ऊपर भाषण देना, कि क्या एकनाथ शिंदे जी जो सीएम है उनको सोशलिज्म के बारे में कुछ मालूम है क्या? पूछ रहे थे कि एकनाथ शिंदे जी जानते हैं कि मृणाल गोरे कौन है, एकनाथ शिंदे जॉर्ज फर्नांडिस कौन है, जानता है क्या सोशलिज्म के? तो ये संजय राउत जी ये क्या नया चीज के, सोशलिज्म से क्या मतलब है, देश चलाना और सोशलिज्म, तो संजय राउत जी ने क्या नया? आपने बिल्कुल सही बात कही है, सोशलिज्म का और यहाँ पर अभी जो सत्ता चल रही है, सरकार काम कर रही गोर गरीब के हित में, इन दोनों चीजों का कोई संबंध नहीं है। लेकिन संजय राउत जी हर नए दिन कुछ ना कुछ नई चीज लेकर आते हैं और विवाद खड़ा करने की कोशिश करते हैं, उसी में ये भी एक कोशिश उनकी हो सकती है। तो संजय राउत जी के हर एक सवाल का जवाब देना मैं यहाँ पर उचित नहीं समझता।
सावन साहब, शरद पवार साहब ने कल कहा, यू नो ही वाज एड्रेसिंग पूरे एनसीपी के रैली थे, उसमें वो संबोधित करते हुए बोले कि दो चीज है कि बहुत सारा महिला है पिछले 5 महीने में मिसिंग है, वुमन मिसिंग। तो उन्होंने कहा, फिगर भी दिए कि 19,553 महिला मिसिंग है और सरकार इज नॉट डूइंग एनीथिंग, सरकार इज नॉट फंक्शनिंग एट ऑल, लॉ एंड ऑर्डर। तो और आगे जाके उन्होंने कहा जो पुलिस फोर्स में लेबर कॉन्ट्रैक्ट सिस्टम जो इनकॉर्पोरेट कर रहे हैं, उनका कह रहा कि 40,000 के आसपास पुलिस पोस्ट लाइंग वेकेंट, उसमें 10,000 पोस्ट कॉन्स्टेबल और ड्राइवर्स के हैं और सरकार इनमें कॉन्ट्रैक्ट सिस्टम लेके आ रहे हैं जो देश के लिए हानि, सरकार के लिए, महाराष्ट्र के लिए हानिकारक है। पवार साहब ऐसे स्टेटमेंट करना, शरद पवार साहब, यानी ये चिंता का विषय है, बिकॉज वो भी एक दिग्गज नेता है, जब वो आलोचना कर रहे हैं कि ये सरकार को इस चीज का फिक्र नहीं है, इज द गवर्नमेंट डूइंग, सावन साहब कुछ सोच रहे हैं? देखिए, शरद पवार जी इस राज्य के और देश के एक महनीय नेता है, काफी अनुभवी नेता है, मेरे जैसे छोटे आदमी ने उनके ऊपर टिप्पणी करना उचित नहीं, फिर भी आपके सवालों का मैं जवाब जरूर दूंगा। जैसे कि शरद पवार साहब ने कहा कि महाराष्ट्र से पिछले 5 महीनों में 19,000 महिलाएं और लड़कियां बेपता हुई, लापता हुई, लेकिन शरद पवार साहब ने ये नहीं कहा कि उन 5 महीनों में कितनी महिलाएं वापस आई, कितनी लड़कियां वापस मिली, उसका उन्होंने ब्यौरा नहीं दिया। आपके नॉलेज के लिए मैं एक बात यहाँ पर आपके स्क्रीन के ऊपर बताना चाहूंगा, अगर आपको दिख रहा है तो। जी जी बताएं। मेरे पास है केंद्र सरकार का, केंद्र सरकार का एक कागज है मेरे पास जी, ये फ्रेम में दिखा रहा हूं मैं आपको जी। प्लीज टेक ऑफ द ब्रेकिंग न्यूज़, प्लीज आई वुड लाइक टू सी दैट डॉक्यूमेंट। एनसीआरबी जी, एनसीआरबी नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो जी, ये केंद्र सरकार की एक स्वायत्त संस्था है जो कानूनन आंकड़े प्रदर्शित करती है। जी जी जी। उस संस्था के अनुसार पिछले 3 सालों में पूरे देश भर में मिलकर 13 लाख से ज्यादा महिलाएं और लड़कियां लापता हुई जी। उसमें से मध्य प्रदेश में 1 लाख, ये मैं फिर से दिखा रहा हूं आपको। जी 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 बताएं जी। ओके, वी सॉ दैट जी। ओके, बिल्कुल बिल्कुल, यस यस, वी कैन सी दैट। तो ये एनसीआरबी के जो आंकड़े हैं वो क्या बताते हैं, कल शरद पवार साहब भी आंकड़े बता रहे थे, मैं उनका आदर करता हूं और मैं मेरे आंकड़े भी बताता हूं। मध्य प्रदेश में 1,60,180 स्त्रियां और लड़कियां लापता हुई थी जी 3 सालों में। उसी प्रकार से महाराष्ट्र में 1,78,400 औरतें और लड़कियां लापता हुई थी। तो उसमें से 2019 साल में टोटल मिलाकर 4,579 लड़कियां और 63,167 महिलाएं लापता थी। 2020 में 4,517 लड़कियां और 58,000 महिलाएं लापता थी, और 2021 में 3,937 लड़कियां और 56,491 महिलाएं लापता थी। अभी आप डिवाइडेड बाय 36 की जो है 3 साल का, और फिर 5 महीने में कितनी लड़कियां और स्त्रियां गायब थी उसका आंकड़ा निकालेंगे तो वो बहुत कम है। आदरणीय शरद पवार जी ने जो आंकड़ा कहा था 19,000 महिलाओं का और लड़कियों का, उसमें से 16,000 महिलाएं और लड़कियां वापस आ गई, किसी कारण वो घर छोड़कर गई थी या और कुछ हुआ तो आ गई, तो वो आंकड़े उन्होंने नहीं बताए। तो मैं हाथ जोड़कर आपसे और उनसे भी कहूंगा कि कृपया जो सही आंकड़े हैं वो जनता के सामने रखे, नहीं तो जनता में भ्रम पैदा होने का एक चांस होता है और जनता को ये लगेगा कि ये महाराष्ट्र की सरकार, महाराष्ट्र का गृह मंत्रालय कुछ काम नहीं कर रहा है। लेकिन ऐसी स्थिति इस महाराष्ट्र में बिल्कुल नहीं है। महाराष्ट्र में लड़कियां और महिलाएं सुरक्षित है, ये मैं नहीं, इस महाराष्ट्र की सारी महिलाएं कहती है, सारी जनता कहती है, यही मैं आपके सामने कहूंगा। दूसरी बात आपने कही कि महाराष्ट्र में मुंबई में अभी कुछ 40,000 पुलिस का भर्ती होने वाला है, तो 40,000 नहीं है, ये आंकड़ा गलत है।
सही आंकड़ा मैं आपके सामने और इस जनता के सामने रखूंगा महाराष्ट्र के और देश के, वो सही आंकड़ा ये है कि मुंबई पुलिस दल में 3000 पुलिस का कॉन्ट्रैक्ट पे भर्ती होने वाला है। ये बात सही है, लेकिन वो भर्ती क्यों हो रही है ये सवाल अभी आप लोग पूछने चाहिए। तो उसका कारण ये है, मुंबई में आपको मालूम होगा गणपति, नवरात्रोत्सव, दशहरा, फिर दिवाली, ये काफी बड़े बड़े उत्सव मनाए जाते हैं और ऐसे उत्सव में पुलिस की संख्या बल जो होता है वो कम गिरती इस मुंबई में। इसीलिए सिर्फ 11 महीनों के लिए मुंबई पुलिस 3000 पुलिस कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर ले रहे हैं और उसके बाद जब भी जो ओरिजिनल रेगुलर भर्ती हो जाएगी उसके बाद ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस की भर्ती 11 महीनों के बाद बंद होने वाली है। तो डरने की कोई आवश्यकता नहीं है, सिर्फ और सिर्फ कुछ समय के लिए नई भर्ती होने के पहले ये भर्ती टेम्पररी बेसिस पर होने वाली है। सावंत जी, यहाँ पर एक और सवाल आपसे पूछना चाह रहा हूँ, सॉरी, आपने बहुत अच्छी तरीके से एक्सप्लेन किया। अगली बार जब कोई एनसीपी का प्रवक्ता हमारे पास आएगा या कोई नेता आएगा, उससे हम जरूर पूछेंगे कि भाई एनसीआरबी के आंकड़े तो ये हैं, तो जरा आप इसके ऊपर कृपा करके अपना ध्यान आकर्षित करें और कॉन्ट्रैक्ट पे क्यों रखा जा रहा है उसकी ये वजह। यहाँ पर एक छोटा सवाल है सर, थोड़ा सा टेढ़ा सवाल है सर। कर्नाटक में सेक्शन 3B कैटेगरी में मराठा कम्युनिटी को ओबीसी का स्टेटस दिया गया है कर्नाटक में, वेयर दे हैव रिजर्वेशन इन जॉब्स एंड स्कूल्स अंडर 3B इन कर्नाटका। तो वही चीज यहां पर क्यों नहीं दे पाए सर हम लोग पीछे क्यों रह गए महाराष्ट्र में, हम पीछे क्यों रह गए, ये जानना चाह रहा हूं आपसे। देखिए, अभी ये जो सवाल आपने किया है उसका मुझे अभ्यास सबसे पहले करना पड़ेगा जी, और बगैर अभ्यास मैं कोई भी टिप्पणी देना नहीं चाहूंगा जी। अरुण सावंत जी, दादा भुसे जी पे जो आरोप लगा है 300 करोड़ का ड्रग्स मुंबई पुलिस नासिक से फैक्ट्री से जब्त करते हैं, ससून हॉस्पिटल में ललित पाटिल एडमिट होता है और ही इज अ हैबिचुअल ऑफेंडर, ललित पाटिल हैबिचुअल ऑफेंडर है, पहले भी ड्रग केस में अरेस्ट हुआ था, संजय राउत, सुषमा अंधारे, नाना पटोले लगातार आरोप लगा रहा है कि कोई कनेक्शन है, दादा भुसे जी, ललित पाटिल और ड्रग सिंडिकेट से कनेक्शन है, तो इस कनेक्शन को कैसे आप जुटलाओगे, उसको क्या, उसको बचाने के लिए दादा भुसे जी और राज ठाकरे जी साथ में आए थे एक कॉन्फ्रेंस में, राज ठाकरे जी के घर पे हो गया था और राज ठाकरे जी ने उनको क्लीन चिट नहीं, अच्छे आदमी है, सज्जन पुरुष है। तो सावंत साहब, ये आरोप तो कहीं ना कहीं आपको जवाब तो देना पड़ेगा, 300 करोड़ का ड्रग मिला है एमडी मेफेड्रोन और भुसे साहब का नाम भी आ रहा है उसमें। देखिए, ये जो नाम अभी आपने आपके चैनल पर लिए, सुषमा अंधारे, उसके बाद संजय राउत और आपने नाना पटोले जी का नाम लिया, क्या है, इस महाराष्ट्र की सरकार पिछले करीबन 14-13 महीनों से बहुत ही अच्छा काम कर रही है, अलग अलग इसके अलग अलग यहाँ पे जो रुके हुए बड़े बड़े प्रोजेक्ट थे वो प्रोजेक्ट पूरे होने जा रहे हैं, जनता को अलग अलग प्रकार का लाभ मिलने लग गए हैं, केंद्र सरकार अच्छी तरह से काम कर रही है और ये जो विरोधक है हमारे महाराष्ट्र के उनके पास कुछ बचा नहीं है, तो कहीं पे कुछ भी घटनाएं घटी तो उसका कनेक्शन डायरेक्ट वो इस महाराष्ट्र के सरकार के कुछ मंत्रियों को वो अंदर खींचने की कोशिश करते और ये देखते कि चलो इस बहाने अगर हमारा दुकान चला तो चला, ना तो इनकी केंद्र के इनके जो विरोध है, राहुल जी गांधी और उनकी कंपनी और महाराष्ट्र के नाना पटोले और उनकी कंपनी, इनका कोई भी दुकान चल नहीं रहे, इसीलिए वो अलग अलग प्रकार के आरोप करने की कोशिश करते, उसी में का ये आरोप दादा भुसे जी के ऊपर इन्होंने किया है और कानून अपना काम करके आपको उसका जो कुछ फैसला है भविष्य में मालूम पड़ेगा। सावंत साहब, चलते चलते आखिरी सवाल, जो आपने आरोपों की बात करी, एक और भी आरोप बार बार लगता है कि ट्रिपल इंजन की सरकार में हर इंजन अलग अलग चल रहा है, फडणवीस साहब अलग हैं, शिंदे साहब अलग हैं, अजीत दादा पवार अलग हैं, और अजीत दादा पवार साहब और शिंदे साहब दोनों के बीच में बहुत तनावग्रस्त स्थिति है,
इसके बारे में जरा बताएंगे सर? देखिए, सबसे पहली बात, ये जो ट्रिपल इंजन सरकार हमारी चल रही है, ये तीनों इंजन एक दूसरे से भक्कम है, एक दूसरे से जुड़े हुए, ना तो आदरणीय एकनाथ राव शिंदे जी, ना तो फडणवीस जी और ना तो अजीत पवार जी एक दूसरे से अलग है, ये एक तीनों एक दूसरे के रूप है। और ये तीनों जन मिलकर पिछले एक साल का आप रिकॉर्ड चेक करो, मुझे कुछ यहाँ पर एक्सप्लेनेशन या सफाई देने की जरूरत नहीं, इस राज्य की जनता सफाई दे रही है कि तीनों जन मिलकर बहुत ही अच्छा काम कर रहे। जब भी कोई आरोप होते हैं, उन आरोपों का जवाब जनता दे रही है। जनता को जब तक ये तीनों इंजन पसंद आ रहे हैं, तब तक ये विरोधक जो भी है वो उनका कुछ भी चलने वाला नहीं है। ये विरोधक सिर्फ चिल्लाते रहेंगे और 2024 में ये चिल्लाते रहेंगे और हम फिर से सत्ता में आएंगे और फिर से विकास का काम करेंगे। यही मेरा इसके ऊपर आंसर है। आदित्य ठाकरे जी, आप पूरे तैयारी के साथ आए अरुण सावंत साहब, इसलिए और एक सवाल। कोई तैयारी नहीं है, ये सच्चाई में बयान कर रहा हूँ, इसमें तैयारी की बात नहीं है। विषयों का ज्ञान होना चाहिए, थोड़ा बहुत उसका आकलन होना चाहिए और सच्चाई बयान करनी चाहिए। आदित्य ठाकरे जी ने आरोप लगाया, एक तो घटना बाहर का सरकार है, कॉन्ट्रैक्टर बिल्डर सीएम सरकार है। उन्होंने आरोप लगाया कि मैंने 6000 करोड़ रोड स्कैम का हाईलाइट कर दिया, कुछ नहीं हो रहा है। मैंने फर्नीचर जो स्कैम उसका 3000 करीबन 300 करोड़ का, वो उसका पूरा प्रूफ दिया, कुछ नहीं हो रहा है। मेट्रो शेड में बोले कि मैंने इंटीग्रेशन की बात किया कि आपको इतना खर्चा नहीं करना चाहिए, आप दोनों जो कंज्यूमर और दोनों को इंटीग्रेट करेंगे तो करोड़ों रुपया सरकार का बचेगा। मगर इस सरकार को करप्शन में टोटली इन्वॉल्व है और उनको पैसा बचाना नहीं है सरकार का, पैसा खर्चा करवाना है। जहां मैं 8000 करोड़ बचा सकता था, मैंने प्रपोजल दिया और कोई सुनवाई नहीं हो रहा है। आदित्य ठाकरे जी के चार्ज को कैसे आप देखते हो अरुण सावंत जी? सर, ये जो आदित्य ठाकरे जी बहुत बड़े नेता है ऐसा उनको लगता है। आदित्य ठाकरे जी जब खुद मिनिस्टर थे तब उन्होंने कितने कांड किए, ये कांड अलग अलग चैनलों ने दिखाए हुए हैं, मुझे बोलने की जरूरत नहीं। उन्होंने पर्यावरण मंत्री होते हैं, उन्होंने क्या कांड मलाड़ में किया वो सारी जनता देख चुकी है। दूसरी बात, इन्होंने खुद होकर अलग अलग कॉन्ट्रैक्टरों को अपने पास उनका पालन पोषण किया। ये जो आरोप कर रहे हैं आज कि ये सरकार पैसों का गैर वापर कर रही है, मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। इस महाराष्ट्र राज्य की सरकार ने एक बीएमसी का छोटा सा एग्जांपल देता हूँ। ये कहते आदित्य ठाकरे जी कि बीएमसी को लूटने का काम हमारी सरकार कर रही है, लेकिन आदित्य ठाकरे जी, आपको बताता हूँ, इस बीएमसी म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन में जो रिजर्व फंड होता है 50,000 करोड़ रुपयों का, 85,000 करोड़ रुपयों का जो फंड होता है, वो फंड के ऊपर आप ये आरोप करते हैं कि हम वो फंड को यूज कर रहे हैं, लेकिन इस महाराष्ट्र की जनता को और इस देश की जनता को आपके चैनल के द्वारा मैं ये बताना चाहता हूँ, ये जो रिजर्व फंड है उस फंड में 12,000 करोड़ से बढ़ोतरी हुई। ये सच्चाई, ये सारे आंकड़े बता रहे, ये आंकड़ा आदित्य ठाकरे जी को दिखाई क्यों नहीं देते हैं? ये हमारी सरकार ने बचत की, इसलिए आज रिजर्व फंड हमारा बढ़ गया कॉर्पोरेशन का, और उसी में से हम इस मुंबई की जनता को अलग अलग सुविधाएं देने की कोशिश कर रहे हैं, और इस मुंबई में नई नई योजनाएं हम यहाँ पर शुरू कर चुके हैं और वो कंप्लीट भी होने जा रही। यही आदित्य ठाकरे जी का और बची हुई शिवसेना का के पेट का दर्द है, और वो दर्द बेचारे बार बार बयान करते हैं। क्या आदित्य ठाकरे जी वापस आपके पास आ रहे हैं क्या? आदित्य ठाकरे जी को अगर आना है तो अपना प्रस्ताव रख सकते हैं, हम सोचेंगे, हमारी सरकार, हमारे मुख्यमंत्री इसके ऊपर जवाब देंगे, मैं उसका जवाब नहीं दे सकता। एक ही परिवार था ना पहले तो सब ठीक है, लेकिन ये जो निर्णय है हमारे पक्ष के मुख्य नेता कौन है? आदरणीय मुख्यमंत्री एकनाथ राव शिंदे जी। इस सवाल का जवाब वो देंगे, वो निर्णय लेंगे। मैं बहुत छोटा आदमी हूँ, प्रवक्ता हूँ, मैं मेरा काम करते रहूँगा। अरुण सावंत जी जान जान के अपने बारे में छोटा दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, बहुत बड़े नेता हैं साहब ये, इनको आप अंडर एस्टिमेट ना करें।
अरुण सावंत जी, पहली बार हमारे शो में आने के लिए, चैनल पर आने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू सो मच सर, आपको नवरात्र की एक बार फिर बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको, एंड थैंक यू वेरी मच अगेन। जय हिंद, जय महाराष्ट्र, जय भवानी, जय शिवाजी, जय भवानी, जय महाराष्ट्र, जय वंदे मातरम, वंदे मातरम। That was nice, the first time, for the first, for a man who's appearing for the first time, he's quite prepared. Articulate, and very confident of himself, really truly really wonderful. In the meantime, you can like, share, subscribe, that's what all the stuff says, so you might as well do that. अगर आपको चैनल पसंद आया उसको आप सब्सक्राइब करें, पसंद आया हो तो लाइक करें, और वीडियो को अगर शेयर कर सकें तो अच्छा है, हम सब के लिए बहुत अच्छा है। थैंक यू सो मच, और कमेंट जरूर भेजें, प्लीज सेंड इन योर रिस्पांस। आई थिंक वी हैव अ फ्यू कमेंट्स दैट वी कैन टेक टुडे, कैन वी टेक अ लुक प्लीज। धर्मेंद्र साहब का लेटेस्ट वर्कआउट वीडियो, वंडरफुल, जस्ट लुक एट हिज हैंड्स, दोज आर मैसेज। ऑलराइट, यस, मिस्टर धर्मेंद्र हैज वेरी बिग हैंड्स, क्वाइट ट्रू जी, आगे बढ़े। नासिर साहब का शो था बहुत जबरदस्त, पीएम ऑफ पाकिस्तान राजन कृष्णवर्धन, और कृष्णवर्धराजन सेज दिस, कृष्णवर्धराजन 105, राहुल गांधी विल बी पीएम ऑफ पाकिस्तान, हाई टाइम वी हैव अ ट्रांसजेंडर एज पीएम, अ लेस्बियन फॉर डेप्टी पीएम, इजंट दैट नाइस, दैट बी नाइस, व्हाई नॉट, व्हाई नॉट, ऑफ कोर्स द स्पेलिंग ऑफ लेस्बियन, आई अज्यूम ही मींस लेस्बियन, या ऑफ कोर्स ही मींस दैट। Shahid Kapoor confirmed Farzi 2. I don't even know what Farzi 1 was, but all the film buffs would know. Kuldeep for Madhavan Siddiqui. Veron X Akus 9069. Is that it? Do we have any more? Aishwarya Rai Bachchan and Navya Naveri Nanda. Walk the ramp at Paris Fashion Week. Walk the ramp, not walks the ramp. Navya Naveli, Allah Zee King World, Tera Gori Gori Tanshi, God knows what this is. Anyway, thank you so much. Thank you so much for sending this. I can't even read what this is. I can't even make out what that is. Kaun si bhasha unhone likhi hai? But as you said, respond, they're all responding. Please do respond. Keep responding and we'll try and read out as many of your comments as possible. We'll certainly show them, even if they're vulgar and abusive or whatever, but we may not read out, may not be able to read out quite a few, but try and keep, you know, it's respectable. YouTube has nice. Got its own conditions. Yes, I mean, if you can try and keep the comments respectable and according to community guidelines, that will be very, very nice. Well, that's just about it for tonight's show. Aaj ke show mein sirf itna hi. Pradeep ji aur meri taraf se, aaj Navratri ki ek baar phir aap sab logon ko shubhkamnaen, Jai Mata Di. Aur Nation naam se aap sab logon ko namaskar. Jai Hind, Jai Maharashtra, Jai Bhavani, Jai Shivaji, Vande Mataram. Vande Mataram.